reach for the stars. Spread your wings and fly. You never know what all you can achieve till the moment you try. Good evening, ladies and gentlemen. I, Jaya Mittal. And I, Monica Gupta. On behalf of Sanford family, welcome this illustrious gathering, all the dignitaries, members of press, grandparents, parents, and last but not the least, our future leaders, our lovely Sanfordies. Let's celebrate an enthralling feeling of seeing our little ones open up their wings and fly high. It's a celebration of empowering ideas, diverse culture, and splendor of celebration of vision to change life. It's time to exalt ourselves with the zeal to inspire and be inspired. May the excitement and enchantment of today mesmerize us with magical moments of joy and memories to cherish forever. The stage is all set to unfold the celebration of the 10th edition of Udaan, celebrating 10 glorious years, spreading the magic of young performers with a message to reckon, portraying the desires, hopes, and aspirations of Sanford family. Our little Sanfordies are going to present the success story of Sanford, a journey from a step to a milestone. One tree can start a forest. One word can frame a goal. One candle can wipe out darkness. A true leader has the confidence to stand alone. The above said code is very much appropriate to our founder chairman and our MD, Dr. S.K. Rathore. Dr. S.K. Rathore, MPhil and PhD in physics and MBA in marketing, is founder chairman and MD of Sanford Group of Schools. He is vice president of Early Childhood Association. He started his entrepreneurial journey in 1995 with a little capital, and today he is known as one of the most successful edupreneur in the country. Dr. S.K. Rathore is a well-known name in the field of school education and is a regular speaker in major conferences. In seminars or on education and entrepreneurship in the country and abroad. He is decorated with Entrepreneur of the Year and the Most Successful Educationist in Early Childhood Education Award in the year 2016, Edupreneur of the Year in the year 2017, and India's Greatest Leaders 2017 and 18. Parents, please put your hands together for Rathore, sir. His success story was featured in major mainstream print and electronic media. He is one of the few educationists to be featured in a web series to be streamed on the most prestigious ForbesIndia.com as Education Evangelist of India. He was a part of FICCI Arise High Profiles delegation to UK. He was also invited by University of London to deliver a talk on future of preschool education in India. As we talk about women empowerment today, it's indeed my pleasure to welcome the strength and inspiration of Sanford family, our founder director, Mrs. Kavita Rathore. She is a lady who believed that she could
and she did. She's a renowned personality in the field of preschool education. Mrs. Rathore did her master's in education and started her first preschool in 1999 with lots of passion and fascination towards early childhood education. She researched and innovated many unique concepts and developed a unique preschool education system. She has been awarded as the Women Entrepreneur of the Year in 2016 and in 2018, and also Women Edupreneur of the Year in 2018 for her contributions in the field of preschool education. In February 2020, the couple has been awarded with Pandit Deen Dayal Upadhyay Award for their relentless pursuits in making a huge impact in the preschool education of India. Thank you so much, sir and ma'am, for gracing this function. Your capacity to lead the young minds of Sanford is beyond our imagination. I'm highly elated to welcome the young and innovative minds of Sanford, Ms. Neha Rathore, CEO, Sanford Group of Schools. She is an epitome of inspiration to the young generation. She is the next generation leader who wakes up every morning and thinks herself how far she can push the company forward in next 24 hours. Mrs. Neha Rathore is a PG researcher in childhood studies and early year from Leeds Beckett University, United Kingdom, and Bachelor in Commerce from Delhi University. She is also known to be the youngest early years. She is also known to be one of the youngest early years and parenting expert in India. Ms. Rathore, a member of founding team, joined back Sanford as a CEO Academics and Innovation after completing her PG research. She is the prime source behind curriculum designing and development, training and innovation at Sanford. With her young mind, which is full of innovative ideas, she desires to create a pedagogy that provides an enriching learning experience to the early learners and has been restlessly working for it. Ms. Neha Rathore is a regular speaker in the major conferences and seminars and has been awarded with the Youngest Edupreneur of the Year Award in year 2019. Parents, can we have a round of applause? We also welcome M.K. Seth, ITS, Sanchar Ratna of Decade, Chief General Manager Telecom, IC Asia Pacific Countries Center of Excellence on 5G of UNO's International Telecom Union National Telecom Academy, Head of All Indian Training Centers, Chairman Kendriya Vidyalay, International Motivator 5A to 5Z, Trainer of IoT, 5G, Cyber Security, NLP, Life Coach, Soft Skill, Leadership Stage 5, AI, EI, SI, Advanced Level Telecom Training Center, BSNL. जोरदार तालियां हमारे एमके सेठ सर के लिए।
he achieved Sanchar Ratna of Decade by Union Minister, Bharat Gaurav Samman 2015, Roll of Honor by Honorable Governor of Mizoram and Sikkim, Recipient of Ati Vishisht Sanchar Seva Padak, Appreciation by CMD Member Service Telecom, Recipient of 17 National Awards and Honor, Writer of Poem Book Version 2030 Series, Life Skills, Motivation, Leadership, Poet, Singer, Writer, Motivator, Marketing Expert. Wow, sir! मैं पढ़ते पढ़ते थक गई हूँ सर, really. Counselor on Education, Social Worker, International Trainer, 150 methods of meditation, yoga, nidra, disaster management. एक बार जोरदार तालियां हमारे एसके सेठ सर के लिए. वक्र तुंड महाकाय सूर्य कोटि सम प्रभा निर्विघ्नम कुरु मे देव सर्व कार्येषु सर्वदा. ओ लॉर्ड हु हैज अ ह्यूज बॉडी कर्व्ड एलिफेंट ट्रंक एंड हुज ब्रिलियंस इज इक्वल टू बिलियंस ऑफ सन्स मे ऑलवेज रिमूव ऑल ऑब्स्टेकल्स फ्रॉम आवर एंडेवर्स. पेरेंट्स, हम अपने फंक्शन का श्री गणेश आज इन नन्हे नन्हे बच्चों के परफॉर्मेंस के साथ करने वाले हैं. सो गिव अ ह्यूज राउंड ऑफ अप्लॉज फॉर ऑल आवर लिटिल वंस. पर हमारे स्मार्ट एंड फोर्टीज ने यहाँ भगवान गणेश पर हमारे स्मार्ट्स एंड फोर्टीज ने यहाँ भगवान गणेश को सिर्फ भगवान ही नहीं बल्कि अपने दोस्त का भी दर्जा दे दिया है और वो इस प्रोग्राम का आगाज करते हुए ये कह रहे हैं कि ओ माय फ्रेंड गणेशा तू रहना साथ हमेशा. कीपिंग इन सिंक With this emotion of sanctity, we now have our little Sanfortis of Sanford Pratap Vihar praying and seeking blessings from that Almighty. And the participants present upon stage are Abhinav Pratap Singh, Aksh Balian, Ansh Sharma, Arnav Meena, Arnit Sharma, Devansh Shresht, हरमन चौधरी, मनन सैनी, प्रियोम यादव, ऋषित सक्सेना, रॉबिन, शौर्या शर्मा, विहान वर्मा, विराज प्रताप सिंह, युग श्रीवास्तव, आश्रिया दित्या अदिति, मन्नत यादव, प्रणवी तोमर, प्रीशा सरस्वत, रिदा चौधरी, सानवी. पेरेंट्स, एक बार जोरदार तालियां हो जाएं नन्हे नन्हे बच्चों के लिए. आपकी तालियां इनके मोटिवेशन का काम करेंगी. Oh,
सबसे प्यारी सबसे न्यारी तेरे बस में है ये दुनिया सारी। जोरदार तालियों के हकदार हैं हमारे ये नन्हे फूल जिन्होंने गणपति जी की इतनी सुंदर आराधना से इस कार्यक्रम की शुरुआत की है। जब आगाज इतना सुंदर है तो अंजाम कैसा होगा, सोचिए पेरेंट्स। ओम शुभम करोति कल्याणम आरोग्यम धन संपदः शुद्ध शत्रु बुद्धि विनाशाय दीप ज्योति नमस्तुते। नाउ आई वुड लाइक टू रिक्वेस्ट ऑल द डिग्निटरीज टू प्लीज कम अप ऑन द स्टेज फॉर द लाइटनिंग ऑफ लैम्प। सर एंड मैम प्लीज फॉर लाइट। स्नेहा मैम प्लीज कम अप ऑन द स्टेज। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यम्। आई रिक्वेस्ट ऑल द फ्रेंचाइजी पार्टनर्स प्लीज कम अप ऑन द स्टेज। ऑल द फ्रेंचाइजी पार्टनर्स प्लीज कम अप ऑन द स्टेज। न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवस्वः सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो न प्रचोदयात्। ॐ भूर्भुवस्वः तत्सवितुर्वरेण्यं
स्वः तत्सवितुर्वरेण्यं भर्गो देवस्य धीमहि धियो यो नः प्रचोदयात्। I would now request Sneha ma'am to please welcome Mr. M.K. Seth. Parents, taliyan bajti rahe. To present Pot of Love. I would now request Mr. Pramod Kumar and Mrs. Shalini, Director Sanford Rajendra Nagar, to present Pot of Love to Rathaur sir. I would now request Mr. Vikas Mittal and Mrs. Leena to welcome and present Pot of Love to Kavita ma'am. I would like to invite Mrs. Vinita ma'am and Mr. Harendra Singh to present Pot of Love to Miss Sneha ma'am. I would now request her sir to please welcome and present Pot of Love to Mrs. Geeta Tyagi, Director Sanford Rajendra Nagar. I would now request Sushil sir to present Pot of Love to Shri Ganga Ramji. I would request all our dignitaries to kindly please be seated. Thank you so much, everyone. Parents, can we have a round of applause for all our respected dignitaries?
which is going there? I would now like to call up on stage Ms. Neha Rathore, CEO, Sanford Group of Schools, to share her thoughts. Thank you, ma'am. Thank you so much. A very, very, very good afternoon, everybody. Good afternoon. Good afternoon. My parents do not have energy at all. Is it true? Is it true? Then prove me wrong. Good afternoon. How are you all? Fine or great? Fantastic. Rathore sir is saying fantastic. Are you all fantastic? Excited to see the little ones on stage? Yes. Great. A very good afternoon, everyone. Indeed, it's my honor and privilege to address such an august and eclectic gathering on the celebration of 10th edition of Udaan. I'm honored to welcome the guest of honor today, and Dr. S.K. Rathore and Mrs. Kavita Rathore. And of course, my lovely, lovely, lovely parents and my little Sanfortis who are going to perform today on such a big stage at this age. A big congratulations to all of you as we celebrate the first decade of Sanford family and put our step in the glorious 11th year. Celebrating a decade as a family gives us a chance to look back and see what we have done. And we can look back with all the happiness and applause for us as we have done such a tremendous work, isn't it? Yes? My parents are so low today. What happened? Are you all sleepy? Did not have lunch today? My children are jumping backstage to perform. And with that energy, they will not come on the stage. And if you want them to come on the stage, you better have a lot of energy in you. I am gratified today as I stand here in front of you and share the glorious achievement of Sanford for this academic year. Sanford is an international brand today with more than 250 preschools, primary and two K-12 schools in India and neighboring countries. As you know, last year Sanford took a very big leap, a very big step, and opened a company-owned K-12 school in Greater Noida by the name Sanford World School. So a huge round of applause for the whole Sanford family. We've received 63 prestigious awards so far, including Times Business Award 2019 for outstanding contribution in school education, Indian Education Award 2019 for excellence in early years, Leading Preschool Chain India in World Education Summit 2019. And I'm elated to share that Sanford has been ranked in top 5 preschool chains of India for 3 consecutive years. And is also the top influential preschool chain of India by Brainfeed. Our inspirational edu couple has been awarded with Pandit Deen Dayal Upadhyay Award for making a huge impact in the preschool education of India. A huge round of applause for ma'am and sir. And recently, just 2 days back, it was announced that Dr. S.K. Rathore has been listed in 50 visionaries in education in 2020. Congratulations to you, sir. My joy and gratitude are inexpressible as we complete the first decade of Sanford family. What an incredible journey it has been, isn't it? Yes? Yes, yes. Such a beautiful journey of achievement and beautiful memories and growing these little ones. And parents, it has all happened because of your love, your faith in us, and your belief in us that we can raise these little ones for you. And
So thank you so much for all your faith in us, and with your belief, I think that, you know, we will be achieving a lot of milestones in the coming year, in this coming decade. So thank you so much for making Sanford family so huge, so big, and they're touching the skies, going international and whatnot. I, from the bottom of my heart, thank our teachers. A huge round of applause for my teachers. They work so hard. My nannies, of course, aunties, ayahs, because of whom our preschools are doing fabulous. We can't grow these little ones without them. And of course, my branch head and effortlessly working business partners. It is their continuous hard work and effort that has helped Sanford reach where it is today. Well, talking about Sanford's success story, let's talk about the brain behind this beautiful story and the reason why we are sitting under this roof, Dr. S.K. Rathore and Mrs. Kavita Rathore. So we can see their hard work as, well, let me tell you that it is exceptional. It's an exceptional story because we've reached 250, we've crossed 250 schools in just 10 years, which is just exemplary in itself. So it's not easy to do something like that. Well, we can see their hard work, but their story is still untold, which is truly inspirational and exceptional. He was a son of a poor farmer, barely able to meet the daily needs, and she wanted to break the glass ceiling and rise above the ordinary. She started with 20 kids 20 years back, and he left his business to support her vision. What a beautiful example of woman empowerment, isn't it? Yes? Yes? Great. So another beautiful news that I would like to break to you is that this beautiful story of strength, of struggle, of inspiration is told by Dr. S.K. Rathore first time on the greatest platform ever, that is ForbesIndia.com, in an interview with Chetan Bhagat, who is a renowned writer. Can we have the snippet, please? Not all successful people are born with a silver spoon in their mouth. Many are born with nothing but just dreams and talent. Today, we have somebody who has achieved success fighting against all odds. From the first school 10 years ago to 250 yes. schools. We started Brand Sanford in 2009 December. This is the 10th year running. How can a poor farmer's son know all this? How much do you work every day? See, every day minimum 15 hours I work. How is Sanford special? 20 franchises of mine are parent of my ex-student. How to be successful? First of all, you need to be a humble person. You need to be connected to your roots. Such a great achievement. Now, I would like to call upon the man himself, Dr. S.K. Rathore, please come up on the stage and share your word of wisdom. Good afternoon. Aap thoda josh aa gaya hai. जो एनर्जी यहाँ से बैक स्टेज जाएगी वही आप स्टेज पे देखोगे तो जितनी ज्यादा राधा कृष्ण बच्चों की परफॉर्मेंस के हमारे उतना ही बच्चे अच्छा परफॉर्म करके जाएंगे तो पूरे टाइम जब तक बच्चे स्टेज पे रहे आपकी तालियां बजती रहनी चाहिए ये जो जर्नी है 10 साल की ये जो सक्सेस स्टोरी है ये स्टोरी कोई नई नहीं है बहुत सारे लोग हैं हिंदुस्तान में लाखों लोग ऐसे होंगे जो एक छोटे से गांव से आते हैं या जिनके फादर मदर गांव से आते हैं गरीब परिवारों से होते हैं मेहनत करके डिटरमाइन करते हैं कि अपने बच्चों को पढ़ाना है जिससे कि ये हमारा भविष्य बने
तो ऐसी एक छोटी सी स्टोरी मेरी है जो स्नेहा ने बताया, foxindia.com ने जो इंटरव्यू लिया है, मेरे ख्याल से मार्च हो गया, मार्च में उन्होंने बोला है जो लाइव करने वाले हैं। ये स्टोरी नहीं बनती अगर हमने अपना स्कूल गाजियाबाद में नहीं खोला होता। सैनफुट इकलौता ब्रांड है हिंदुस्तान का, जो गाजियाबाद से शुरू होकर पहला स्कूल वसुंधरा गाजियाबाद में शुरू हुआ, पहला फ्रेंचाइजी भी गाजियाबाद स्वर्ण जयंतीपुरम में खुला, और गाजियाबाद से शुरू होकर पूरे हिंदुस्तान में 250 स्कूल खोल पाए। ये इकलौता ब्रांड है जो गाजियाबाद से शुरू होकर निकला। तो मैं गाजियाबाद, सभी जनता यहाँ पर बैठी है, हमारे जो पेरेंट्स बैठे हैं बच्चों के, सभी गाजियाबाद से हैं, तो आप लोगों को मैं नमन करता हूँ। आज जो मेरी पहचान है वो आप ही लोगों ने बनाई है। ये स्टोरी, हर जो बच्चा यहाँ आएगा अपनी एक स्टोरी लिखेगा। ये स्टोरी कैसे बनती है और इसके पीछे क्या होता है, मैं केवल 2 मिनट में आपसे शेयर करूंगा, और मैं चाहूंगा कि आप कुछ बातें मेरी मान लें, जिससे कि ये मेरे जितने भी बच्चे स्टेज पे आने वाले हैं ये एक स्टोरी बने। आज सुविधाओं की तो कोई कमी नहीं है, सभी अपने बच्चों को अच्छे स्कूल में पढ़ा रहे हैं, सैनफोर्ट में पढ़ा रहे हैं, तो मेरे ख्याल से सैनफोर्ट एक अच्छा स्कूल है। बाकी गली मोहल्ले में जो स्कूल हैं आपके बिल्कुल पड़ोस में भी कोई स्कूल ऐसा होगा जहाँ पर 1000 रुपये फीस में भी आप डाल सकते हैं, लेकिन यहाँ थोड़ी ज़्यादा फीस देकर भी आप भेज रहे हैं। सुविधाओं की कमी नहीं है, आप अच्छे स्कूल में बच्चों को भेज सकते हैं, आप अच्छे कपड़े उसको दिला सकते हैं, अच्छे टॉयज दिला सकते हैं, अच्छे रेस्टोरेंट में खाना खिला सकते हैं, वैकेशंस पे ले जा सकते हैं, सभी ये सब कर रहे हैं ऑलरेडी। मैं सकते हैं इसलिए बोल रहा हूँ कि आगे भी करते रहेंगे, अदरवाइज हम सभी लोग ये सब कर रहे हैं। लेकिन एक चीज थोड़ी पीछे छुड़ गई इस सारी भागदौड़ में या इस सारी चकाचौंध में, जो मेरे पेरेंट्स ने मुझे दी संस्कार, वहां थोड़ी सी कमी आ गई है। वहां हम बच्चे को वैल्यू सिस्टम थोड़ा सा कम बता पा रहे हैं, ऐसा नहीं बताना नहीं चाहते, लेकिन वो छूट गई पीछे। एनी हाउ, मैं जहां भी जाता हूँ, जिस भी स्कूल में मुझे किसी भी फंक्शन में एज ए चीफ गेस्ट या गेस्ट ऑफ ऑनर या वैसे भी बुलाया जाता है, मैं वहां के लोगों को तो मैं नहीं बदल सकता कि वो मेरे अपने स्कूल्स के पेरेंट्स नहीं है, ये मेरा अपना परिवार है। आप लोगों से तो मैं विनती कर ही सकता हूँ कम से कम अपने बच्चों को। तो मेरी आपसे खाली एक यही गुजारिश है कि जो छोटे छोटे बच्चे हैं 3 साल 4 साल के जो स्टेज पर आने वाले हैं, आपने पहले तो मैं आपको बहुत बहुत धन्यवाद कहूँगा कि आपने अपने बच्चों का पहला स्कूल सैनफोर्ड को चुना, और मुझे उम्मीद है कि मेरी टीचर्स जो काम कर रही हैं उससे आप काफ़ी हद तक संतुष्ट भी होंगे, अभी स्टेज पे भी पता लग जाएगा। तो ये मेरी आपसे यही विनती है कि इन बच्चों को वो सब कुछ कुछ चीज़ें वो भी अपने परिवार में बना के रखें जो मेरी जनरेशन को मेरे मम्मी पापा ने दी। हमारे टाइम पे सुविधाएं तो नहीं होती थी, टीवी भी नहीं होते थे, टीवी भी बहुत बाद में है, ग्रेजुएशन का लास्ट एग्जाम जब दिया हमने तो एक पोर्टेबल टीवी, जो शायद मेरे पापा ने कुछ कुछ पैसे इकट्ठे करते रहे होंगे, जब ये ग्रेजुएशन करेगा तो उसको टीवी दूंगा मैं, उन्होंने पहले से कह रखा था ग्रेजुएशन के बाद टीवी मिलेगा। तो खेलने के लिए कुछ था नहीं, टॉयज भी नहीं होते थे, गरीब परिवार से आते थे, टॉयज कहाँ से मिलेंगे, तब इतने ब्यूटीफाइड टॉयज भी नहीं होते थे, मिट्टी के टॉयज होते थे, प्लास्टिक के टॉयज होते थे, केवल खेलने के जो तरीके थे वो खिड़कियों पर चढ़ के कूदना है, गाँव गए मिट्टी के ढेर पर जाके चढ़ गए, बहुत सारे बच्चे एक दूसरे के साथ फाइटिंग कर, कपड़े गंदे कर रहे हैं, साइकिल भी नहीं होती थी, जो कि साइकिल चलाना सीखे, आप में से बहुत सारे पेरेंट अभी इन छोटे बच्चों को साइकिल चलाना सिखाएंगे, आपके मम्मी पापा ने साइकिल चलानी सिखाई होगी। तो जब भागते थे, भागते भागते गिर जाते थे, घुटने छिल जाते थे, कोहनी छिल जाती थी, और रोते हुए घर आते थे तो मम्मी फूंक मार देती थी कि बेटा जाओ ठीक हो गया तुम्हारी तो चोट। ऐसा मैं देख रहा हूँ कुछ ग्रैंड पेरेंट्स भी बैठे हैं, वो मेरी बात से शायद कनेक्ट बना, ऐसा अक्सर होता था, मेरी मम्मी ने बहुत बार फूंक मार के, ऑइंटमेंट का काम करती थी उनका फूंक, इंस्टेंट वाला जो वॉली नहीं आती है ना, जो इंस्टेंट वाली वो काम करती थी, और पापा अगर साथ में होते थे तो पापा धूल झाड़ देते थे और कहते थे शाबाश शे बच्चा है मेरा, चलो दोबारा दौड़ो। तो ये जो कनेक्ट मम्मी पापा का इस तरह का बच्चों के साथ था वो थोड़ा सा वीक हो गया, वो
उस टाइम बच्चे को चुप करने के लिए नहीं था, रोते हुए चुप करने के लिए। मुझे अभी अगर मैं आज 50 साल की एज हो गई मेरी, 50 साल की एज में भी मुझे वो 2-3-4 साल की एज वाली बातें याद है, तो आप समझ सकते हैं क्या इम्पैक्ट था उन बातों का। वो बातें केवल इसलिए नहीं थी कि मैं तब रोते हुए चुप हो जाऊं, वो बातें उन बातों ने मुझे सिखाया जिंदगी में कैसे उतार चढ़ाव को झेलना। हम सभी की लाइफ में, पर्सनल लाइफ में, प्रोफेशनल लाइफ में बहुत सारे अप्स एंड डाउन आते हैं। बच्चा गिरेगा नहीं तो वो उठना कैसे सीखेगा। आज की मदर्स जब अपने बच्चे को पहले दिन सैनफोर्ड में छोड़ने आई थी, आप में से कितनों ने, आपका क्वेश्चन क्या था फर्स्ट डे जब आप बच्चे को पिक करने आए वापस स्कूल से, व्हाट यू आस्क फ्रॉम द टीचर? रोया तो नहीं था मैम, मेरा बेटा रोया तो नहीं था, मेरी बेटी रोई तो नहीं थी। मेरे ख्याल से 99.99% मदर्स का यही क्वेश्चन होता है। खाना खाया था कि नहीं खाया था ये बाद में पूछती है और कई दिन तक पूछती भी नहीं है। रोया तो नहीं था, बच्चे को क्यों नहीं रोना चाहिए, क्यों नहीं रोएगा वो? ये तो बड़ा जनरल फिनोमेना है, जब माँ से अलग होता है बच्चा पहली बार तो वो रोएगा ही, तो ये क्वेश्चन ही बड़ा इरिलेवेंट है। इरिलेवेंट क्वेश्चन के पूछने का कोई फायदा नहीं है कि वो टीचर भी झूठी बोल रही होगी आपसे। सच्ची बात है, मैंने अभी आप अगर इंटरव्यू देख रहे हो इससे पहले एंटर वाला, तो मैंने उसमें ये बोला था मुझे झूठ बोलने में थोड़ा सा कष्ट होता है और मैं ऐसे लोगों को पसंद भी नहीं करता, तो मैं बिल्कुल सच बोल रहा हूँ कि टीचर ने भी आपसे झूठी बोलने नहीं, मैम बिल्कुल नहीं रोया है तो। ये तो अभी बस एक और मम्मी आई थी उनको देख के रोने लगा, ऐसा हुआ होगा जरूर। जबकि सच्चाई यही है कि हर बच्चा जब पहली बार माँ से अलग होता है तो वो रोएगा ही। फिर एक और क्वेश्चन जो मैं अपनी टीचर से मिलता हूँ तो पूछता हूँ, पता लगते हैं और क्या प्रॉब्लम आती है, मैं पूछता हूँ और प्रॉब्लम। दिल्ली NCR में तो मट्टी नहीं होती, पर मैं छोटे स्टेशन पे जो हमारी, तो वहाँ अगर बच्चे के कपड़े में जरा सी मिट्टी लग जाए तब भी मम्मी कहती है मिट्टी में कैसे खिलाया मेरे बच्चे को, ये कहाँ से दाग लग गया, मैम आप ध्यान नहीं रखते हो बच्चे का, ये खाना कैसे गिर गया इसकी फैट पे, बहुत सारे ऐसे इररिलेवेंट क्वेश्चन। मैं इनको इसलिए बोलता हूँ कि ये जनरल फिनोमेना है, बच्चा खाना सीखेगा तो कपड़े पे गिरे और अगर वो खेलेगा तो मिट्टी भी लगेगी, कैसे मिट्टी से दूर रखोगे आप? तो मैं आप लोगों से बस यही चाहता हूँ कि जो बेसिक चीजें हैं इन पे थोड़ा सा ध्यान दे लें, इनको स्ट्रांग बनाएं, इनको डेलिकेट ना बनाएं। हम सभी ऐसा चाहते हैं। अच्छा एक चीज तो नहीं बदली है, जब मैं पढ़ता था 86 में मैंने 12th पास की थी और अभी भी जो बच्चे 12th पास करते हैं, एक चीज नहीं बदली है कि तब भी अपने बच्चों को पेरेंट इंजीनियर बनाना चाहते थे और आज भी अपने बच्चों को इंजीनियर बनाना चाहते हैं, तब डॉक्टर भी बनाना चाहते थे कुछ कुछ लोग, पर अब मैक्सिमम लोग अपने बच्चों को इंजीनियर ही बनाना चाहते हैं। तो मुझे ये नहीं आती कि क्यों इंजीनियर बनते हैं, उसको बनने दीजिए ना जो बनना चाहता है, उसका टैलेंट बाहर तो आने दीजिए, क्यों अपनी इच्छाएं उसके ऊपर थोप रहे हैं? तो इन बच्चों पे आप, मेरी विनती है अपनी इच्छाएं ना थोपें, ये बहुत टैलेंटेड जनरेशन है, जनरेशन आफ्टर जनरेशन टैलेंट और शार्प हो रहा है। हम लोग थोड़े बुद्धू हुआ करते थे क्योंकि गवर्नमेंट स्कूल में पढ़े, सुविधाएं नहीं थी, आप लोग हमसे बहुत ज्यादा टैलेंटेड हैं और ये आपसे 100 गुना ज्यादा टैलेंटेड है। आई एम श्योर कि आप में से कोई भी 3-4 साल की एज में स्टेज पे आके इतने ऑडियंस के सामने नहीं खड़ा हुआ, और अभी भी मैं अगर यहाँ से बुलाना शुरू कर दूं तो 70% लोगों को पैर कांपेंगे। ये आकर अपने परफॉर्मेंस देके कुछ बच्चे रो भी रहे थे, रोएंगे भी क्योंकि छोटे बच्चे हैं, 3 साल के बच्चे, 4 साल के बच्चे, लेकिन स्टेज पे आके और पूरा टाइम चाहे वो रोते हुए खड़े भी रहकर चले गए ना, तो ये बहुत बड़ी बात है। आप कॉन्फिडेंस देखिए इनका, तो इनको कॉन्फिडेंट बनाइए और इनको स्ट्रांग बनाइए, अपना काम खुद करना सिखाइए, क्योंकि ये जब अपनी प्रोफेशनल लाइफ में आएंगे 20 साल बाद 25 साल बाद तो इनको कोई नौकर नहीं मिलेंगे, क्योंकि हिंदुस्तान तब तक डेवलप्ड कंट्री बन चुका होगा, ऐसा मैं उम्मीद करता हूँ। और जितनी भी डेवलप्ड कंट्रीज में मैं ट्रैवल करता हूँ, मेरी ट्रैवलिंग काफ़ी रहती है, मैं यही देखता हूँ कि वहाँ पर तो
होटल में भी जाता हूँ चेक इन करने के लिए भी कियोस्क लगे होते हैं, कोई वहाँ चेक इन करने वाला भी नहीं होता। हमारे यहाँ तो हम रूम सर्विस में फोन करते हैं तो पानी भी देने आता है, वहाँ कोई पानी देने नहीं आता। एक फ्लोर पे वहाँ डिस्पेंसर लगे होते हैं, वहाँ से बता देते हैं कि वहाँ उस रूम नंबर के पास में डिस्पेंसर है, पानी ले लीजिए। तो ये हिंदुस्तान में भी ऐसा ही हो जाएगा, तो इनको आप खुद काम करना सिखाइए। इनको जो 50 साल पहले के पेरेंट्स जो बेसिक चीज़ें सिखाते थे वो सिखाइए, इनको वो मम्मी की भूख वाली मलम का एहसास दिलाइए। और मुझे पूरी उम्मीद नहीं, पूरा विश्वास है कि जो बच्चे स्टेज पर आ रहे हैं, और एक बात बताता हूँ मैं आपको, ये दिस इज 8th शो, 8वां शो, 8वीं बार एक ही फिल्म देख रहा हूँ मैं। 4 बार कमानी ऑडिटोरियम में देखी मैंने, और 4 ये 4th शो है, और हर शो में मुझे और ज़्यादा मजा आ रहा है। कारण कि मैं बच्चों में देख रहा हूँ कि हर बच्चा यूनिक है, यूनिक स्टाइल से काम कर रहा है, एक ही सॉन्ग को अलग अलग तरीके से बच्चे प्रेजेंट कर रहे हैं। तो ये बहुत टैलेंटेड जनरेशन है, हर बच्चा एक स्टोरी लिखने वाला है अपनी, केवल आपकी और हम जैसे लोगों की इनको मदद चाहिए। आप इनका इनबॉर्न टैलेंट समझिए, उसके हिसाब से इनको सपोर्ट कीजिए, इनको पैम्पर कम कीजिए, इनको स्ट्रॉन्ग ज़्यादा बनाइए। थैंक यू सो मच। Thank you so very much, sir, for sharing your valuable thoughts. It's an evening filled with both hopes and dreams. It's gratifying and pleasing to have all familiar faces around. Here I am, much privileged to stand before you to extend a profound wishes and greetings from the bottom of our heart to welcome each and every one of you present here. It's time for yet another day of the year to exhibit the talent of all our children through foot tapping music, fun-filled dance performances, to celebrate 10 successful years of Sanford Group of Schools through 10th edition of Udaan, called A Journey from a Step to Milestone. आज इसी थॉट के साथ आगे बढ़ते हुए हम आप सभी के साथ शेयर करेंगे अपने होने की कहानी, यानी सैनफोर्ड साल 2009 से आज तक के सफर की कहानी, संक्षेप में हमारी जबानी। ये कहानी होगी सैनफोर्ड के हौसलों की कहानी, सैनफोर्ड के उड़ान की कहानी, एक ऐसी उड़ान जो हमें यकीन दिलाती है कि सपने साकार होते हैं, बस ज़रूरत है तो खुद पर यकीन की, कामयाबी पाने के जुनून की, अपनों के साथ की, सच्चाई और ईमानदारी से अपना फ़र्ज निभाने की। और अगर ये सब हैं तो फिर आपके पंखों की उड़ान को हौसला मिलते देर नहीं लगती। सैनफोर्ड की शुरुआत हुई वसुंधरा से, जहां कुछ बच्चों के साथ कविता मैम और राठौर सर का सफर शुरू हुआ अपने सपनों को साकार करने का। मंजिलें उन्हीं को मिलती हैं जिनके सपनों में जान होती है। सिर्फ पंखों से कुछ नहीं होता दोस्तों, हौसलों से ही उड़ान होती है। सर और मैम ने भी इसी सोच को साकार करते हुए प्री स्कूल एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए इस दिशा में एक कदम और बढ़ाया, एंड दे स्टार्टेड फ्रेंचाइजिंग ऑफ सैनफोर्ड ब्रांड विद द ब्लेसिंग ऑफ गॉड, एंड बिकॉज ऑफ देयर डेडिकेशन नाउ सैनफोर्ड टचेज द इंटरनेशनल बाउंड्रीज एंड हैज 250+ ब्रांचेज इंक्लूडिंग 25 स्टेट्स अक्रॉस इंडिया एज वेल एज इन नेपाल एंड बांग्लादेश ऑल्सो। तो मैम, क्योंकि हम यहाँ पे सैनफोर्ड के सफ़र की कहानी बयां करने वाले हैं, तो मैं थोड़ा सा बायस्ड होने वाली हूँ। वो कैसे? सिंस वी स्टार्टेड आवर जर्नी फ्रॉम दिस स्टेट एंड इट स्टिल हैज़ द मैक्सिमम नंबर ऑफ सैनफोर्ड ब्रांचेस, और अब सैनफोर्ड वर्ल्ड स्कूल भी यहाँ प्रेजेंट है, तो हम आज की अपनी जर्नी इसी स्टेट से शुरू करेंगे। दैट्स ट्रू, this one surely holds a special place in all of our hearts.
a state which is said to be the world's oldest city, the birthplace of Sri Ram and Lord Krishna, and it stores within itself the seventh wonder of the world. कौन सा है वो सातवां अजूबा हमारे प्रदेश में? नहीं आई मुझे आवाज. पेरेंट्स कम ऑन. ताजमहल. यस. सो नाउ द स्टेट दैट वी विल बी डिपिक्टिंग बिफोर यू इज हमारा प्रदेश. हमारा प्रदेश उत्तर प्रदेश. अ प्रदेश ऑफ रामलीला एंड रासलीला. मुरली मनोहर ब्रज के दरोहर वो नंद लाला गोपाला. बंसी की धुन पर सबके दुख हरने वाला. आओ सब मिलकर धूम मचाएं कि कृष्णा राधिका संग है आने वाला. सो पेरेंट्स होल्ड योर ब्रेथ एंड मेक सम नॉइज फॉर आर लिटिल कान्हास एंड आर लिटिल राधा जीज अप ऑन स्टेज फ्रॉम सैनफोर्ट राजेंद्र नगर ब्रांच. एंड द पार्टिसिपेंट्स आर Jesty, Garvit, Amisha, Anaisha, Advithi, Kiana, Harshit, Avyan, Riyan, Veer Kapil, Reet, Khush, Mikul, Lavanya, Tanishka and Sarya. Parents, ek baar zordaar taaliyan hamare nanne Radha ji aur Kana ji ke liye. और ये जोश पेरेंट्स हाई रहना चाहिए क्योंकि हम दोनों आपको बहुत परेशान करने वाले हैं अगर तालियां नहीं बजी तो. राधा कृष्ण, हमारे भारत में हर प्रेमी को श्री कृष्ण और प्रेमिका को राधा जी के रूप में देखा जाता है. जो है अलबेला मद नैनो वाला जिसकी दीवानी ब्रिज की हर बाला वो कृष्णा है. वो कृष्णा है. वो कृष्णा है. प्यार में डूबी प्यार में खोई प्यार की धुन में जाकी न सोई. दुनिया से है वो अनजानी सब कहते हैं प्रेम दीवानी. कृष्णा से मिलती है भूल के हर बंधन. हो कृष्णा की माला की जपती है वो जोगन. Yeah.
किसना हर है, वो किसना हर है, वो किसना हर है। Wow, truly their dance moves captured the essence of the music. I am sure, meri tarah aap sab bhi bansi bajaiya ke raas ke rang mein rang gaye honge. Such a beautiful and mesmerizing performance. Mesmerizing to hogi hi na ma'am, kyunki har bachcha Kanha ji aur Radha Rani ka roop lekar jo stage par aaya tha. Correct, Monica. So now ma'am, what next? Up next is not just a state, but an emotion that every Indian wants to experience. The subtle beauty of this gorgeous paradise has been defined by several poets, authors and philosophers. This state has always been the talk of the nation, and of lately it has also observed some historical and life altering decisions by the government of India. Ek aisa pradesh jo hamare desh ka taj hai, hamari aan baan aur shaan hai. Gar firdaus baruhe zamiast hamiasto hamiasto hamiasto. I'm sure you all can guess it. Yes, कश्मीर. तो आइए खो जाते हैं इन सुंदर वादियों में अपने नन्हे सैन फोर्टीज फ्रॉम राजेंद्र नगर ब्रांच के साथ. एंड द पार्टिसिपेंट्स आर काव्या, आद्विक, वसुंधरा, अभिषेक, मायरा, Mishti, Shivansh, Ayansh, Virat, Avanya Maurya, Abhay Raj Singh, Sejal, Shaurya, प्रेक्षा. तो एक बार जोरदार तालियां इन नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए. पेरेंट्स, आज आपको हमारे देश के भिन्न भिन्न देशों के रूप इन नन्हे नन्हे बच्चों में नजर आएंगे. तो आपका मोटिवेशन, आपका एंथुजियाज्म हाई रहना चाहिए. सिर्फ अपने बच्चे के लिए तालियां नहीं बजनी है, यहां सबके लिए बजनी है. तो एक बार बजा के दिखाइए, एक बार हूटिंग करके दिखाइए. नाइस. Yeah.
का रंग है सच्चा बाकी सारे झूठे हाथों से अब मेहंदी का ये रंग कभी ना छूटे तालियां बजती रहनी चाहिए। Amazing, what a splendid, graceful and fluid performance that was. वाकई में बच्चों ने अपनी परफॉर्मेंस से हमें कश्मीर की सुंदर वादियों में पहुंचा दिया। तो चलिए बढ़ते हैं देश के दूसरे प्रदेशों की ओर, जहां सैनफोर्ट ने अपने पंख पसारे हुए हैं। इस प्रदेश को हिंदुस्तान का अन्नदाता भी कहा जाता है। This state produces an important portion of India's food grain and contributes a major share of the wheat and rice to the nation. State, yes, Punjab, right guess. State, which is the proud owner of the Golden Temple, the Jallianwala Bagh, the Durgiana Temple, the Rock Garden, the famous and world renowned the Atari border. Rangle Punjab di sifat sunawa ve jithe rab vargiyan maava dharti panj darya di rani jis da sharbat varga paani sikh lo nachna khedna gauna ve ethe var var ni aunga जग जीवे चार दिना दा खेला जाना विचार भरावो मेला रंगला पंजाब मेरा रंगला पंजाब सॉरी फॉर माय पंजाबी बट आई एम श्योर यू हैव गॉट द एसेंस ऑफ इट पंजाब की धरती के हैं रंग अनेक जहां बहती पांच नदियां खिलती हंसती करती बातें अनेक किसान की मेहनत यहाँ अपने रंग है दिखलाती अनाज देश के हर कोने कोने पहुँचाती पंजाब के हैं रंग हजार झूमती फिरती यहाँ की मुटियार दास्ता है यहाँ वीरों शूरवीरों की जिन्होंने की इस देश पर जान निसार तो आइए इस रंग रंगीले और मौज मस्ती से भरे राज्य का लुत्फ उठाते हैं अपने नन्हे नन्हे सैनफोर्ट क्रॉसिंग रिपब्लिक ब्रांच के बच्चों के साथ सो गाइज आर यू रेडी टू रॉक एंड रोल द पार्टिसिपेंट्स आर अंश त्यागी प्रिशा त्यागी अनत्या दृष्टि हांडा केतन पार्थ राणा रिधा खोसला समीक्षा गर्ग Riyansh Arav Yadav Come on guys make some noise Can we have the music please Just
amazing little ones. Aita sabki moja hi moja kargi. I am still a little lost in those melody-deep musical notes and foot-tapping performance. Sabko maza aaya? Par humko awaaz nahi aaya. Taaliyon ki. रंग रंगेलो देश है म्हारो से रंग है म्हारे वेशमा करस्या था कि आव भगत पधारो म्हारे देशमा वीर प्रताप स्वमान खातिर प्राण अठे गवाया हा स्वामी भक्ति रीलि मिसाल बण दुर्गा अठे धवाया हा क्या बात है थैंक यू मैम ओ ओ सॉरी मैं आपकी बात नहीं कर रही थी Okay, oops, sorry. Did you all guess it, parents? Yes, Rajasthan, right. सिर्फ उधर से जवाब क्यों आ रहे हैं इधर से क्यों नहीं आ रहे जवाब तो कौन सा स्टेट है पेरेंट्स ऐसे ही कोरस में जवाब आने चाहिए यस मैम राजस्थान पधारो मारे देश माँ रंग रंगीलो राजस्थान माँ Nothing is sufficient to define the beauty and art of this colorful place called Rajasthan. There is so much to see, so much to explore, so much to discover, and so much to assimilate. Ghumar, one of the traditional folk dances of Rajasthan, is not just an act of singing and dancing, but is a considered A representation of women folk. और इसी घूमर की सुंदरता बिखेरते हुए आ रहे हैं हमारे नन्हे मुन्ने बच्चे So peeps, let's make some noise for our घूमर act. And the participants are from Sanford Pratap Vihar branch, which are Aradhya Bharadwaj, Advika Tiwari. अमूल्य वर्मा अनन्या गार्गी माहिरा मायरा कॉल मिनी मित्तल निशिका नेमिका पीहू राणा पीहू शर्मा प्राची वारुणी भारद्वाज वंशिका राठौर तो एक बार जोरदार तालियों से स्वागत कीजिए हमारे नन्हे नन्हे फूल का जो आपके सामने तैयार है परफॉर्मेंस दिखाने के लिए जिस तरह से एक स्टेट से दूसरे स्टेट में आने के लिए वक्त लगता है उसी तरह हमारे इन छोटे छोटे नन्हे बच्चों को भी अधिकार है थोड़ा टाइम लेने का है कि नहीं है कि नहीं ओके Thank you.
कम ऑन पेरेंट्स, मुझे तालियां नहीं आ रही है। I would like to request Dr. S.K. Rathor to please come up on stage along with our very honorable chief guest, Jyoti Gupta ma'am, Director DPS Sahibabad. Guys, can we have a round of applause for Jyoti ma'am, please? Taaliyan bajti rahe, parents. ज्योति मैम को इनके भी बच्चे डीपीएस गाजियाबाद में पढ़े हैं, मेरे ख्याल से वो ज्योति मैम को ना जानते हो ऐसा हो नहीं सकता। डीपीएस गाजियाबाद की प्रिंसिपल रही हैं मैम काफ़ी टाइम तक, और अभी डीपीएस साहिबाबाद की डायरेक्टर हैं, प्रमोटर हैं। डायरेक्टर तो सैलरीड भी होते हैं मेरे जैसे, मैं कविता ने मेरे को हायर किया हुआ है तो आई एम सैलरी डायरेक्टर, बट सी इज़ प्रमोटर एंड डायरेक्टर ऑफ डीपीएस साहिबाबाद। और साथ में सर भी आए मिस्टर गुप्ता, सो आई वुड लाइक टू इनवाइट स्नेहा ऑन द स्टेज टू वेलकम ज्योति मैम। और सर इस ऊपर नहीं आ रहे तो सर को नीचे ले जाके, नहीं नहीं मैम देखिए हमने दोनों के लिए लाके रखे थे तो फिर वापस तो होंगे नहीं, लास्ट फंक्शन है ये। सो थैंक यू सो मच मैम फॉर ग्रेसिंग द फंक्शन। तो मैडम का इतना आशीर्वाद है, हम जब भी याद करते हैं वो हमेशा उपलब्ध रहती हैं। थैंक यू सो मच मैम। पेरेंट्स, मिस्टर एमके सेठ से तो आप अभी मुखातिब हो चुके थोड़ी देर पहले, और उनका जो वाइड एक्सपीरियंस है, उनकी जो प्रतिभा है, उसका अगर हमें फ़ायदा ना मिले तो थोड़ा नुकसान हो जाएगा। 16,500 के आसपास किताबें पढ़ी हैं इन्होंने अभी तक, पीएचडी करने तक भी मेरे ख्याल से 100-150 से ज़्यादा किताबें नहीं पढ़नी होती, इन्होंने 16,500 के आसपास किताबें अब तक पढ़ चुके हैं। और बैठे बैठे मुझे कह रहे थे कि मैंने अगर जितना भी जीवन बचा है उसमें 15,000 किताबें और पढ़ने का मैंने लक्ष्य रखा है।
जब पहली बार यहाँ आई थिंक 7-8 साल पहले हमने यहाँ 9 साल पहले फंक्शन किया तो सेठ सर यहाँ के हेड थे और अभी भी हैं, तो तब मेरी पहली मुलाकात हुई थी इनसे, तभी से मैं इनसे बहुत प्रभावित हुआ। और बीच में ये 3 साल के आसपास बाहर थे, इनका ट्रांसफ़र हो गया था, तो 3 साल हमने यहाँ फंक्शन भी नहीं किया। ऐसा नहीं कि ऑडिटोरियम नहीं मिला, हमने कहा सेठ सर नहीं है तो फिर वहाँ फंक्शन क्यों करना, इस बार हैं तो हमने यहाँ फंक्शन फिर दोबारा से किया। सर का एक और परिचय मैं देना चाहूँगा, सर के 2 बेटे हैं, एक बेटा स्पेशल चाइल्ड है, लेकिन सभी स्कूलों ने मना कर दिया एडमिशन लेने के लिए, और उन्होंने खुद ही बच्चे की प्रतिभा को समझ के उसको खुद ही ग्रूम किया, और उस लड़के ने 8 साल की एज में इंजीनियरिंग कर ली। उसको बिल गेट्स फाउंडेशन ने अडॉप्ट किया और उन्होंने उसको सपोर्ट किया 8 साल की एज में, गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड में उसका नाम है अब, इंटरनेशनल पर्सनैलिटी है। और दूसरा बेटा जो है सर का, वो भी म्यूजिशियन है और बॉलीवुड के बहुत बड़े बड़े म्यूजिक डायरेक्टर उसके पास आकर बैठते हैं, वो भी इंटरनेशनली बहुत रिनोन्ड है। तो मैं और सर से, जब आप अभी सर बात करेंगे तो आपको लगेगा कि आप जो 16,500 किताबें इन्होंने पढ़ी हैं वहाँ से कुछ छन के आप तक पहुँच रहा है। सर मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा आप कुछ ज़्यादा ही बातें बता दी गई है आपको, थोड़ा गलत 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 फैमिली में मत रहिएगा। मैं आप सभी गुरु हैं क्योंकि अपने बच्चों के पहले गुरु आप ही हैं, और गुरु राठौर जी, मैडम, डीपीएस के प्रिंसिपल्स वगैरह सभी गुरुओं के लिए एक लाइन ज़रूर कहना चाहूँगा, क्योंकि जब तक आपको आपकी महानता का पता ना लगे, आपको अपने बच्चों की महानता का पता ना लगे, आपके अंदर क्या क्या इन्वेंट्री, हम लोग मैनेजमेंट में कहते हैं इन्वेंट्री, आपके अंदर क्या क्या इन्वेंट्री है, आपके अंदर क्या क्या गुण हैं, जब तक इन बातों का एहसास, आभास, एक्सपीरियंसिंग ना हो। अध्यात्म में 3 चीज़ें हैं, एक्सपीरियंसिंग, अवेकनिंग, ये 2 शब्द अगर आपके जीवन में घुल जाए तो जो बातें बताई है कोई भी व्यक्ति कभी भी कहीं भी कर सकता है। थोड़ा सा सुनिएगा सभी लोग, कुछ समय सुनने के में भी बताइए, आप आज यहाँ से महसूस करके जाएं कि आपके अंदर अनंत क्षमताएं कैसे हैं, आपके बच्चे के अंदर अनंत क्षमताएं कैसे हैं, आप उन क्षमताओं को, उन कैपेसिटीज को कैसे अपने अंदर इनकल्केट करेंगे, कैसे फील करेंगे, कैसे ग्रो करेंगे। तो पहली बात तो क्या हमें, पहली बात तो सबसे पहले जो जरूरी है, आज का जो फोकस है, मेरे बच्चे महान बने, मेरे बच्चे बहुत प्रोग्रेस करें, मेरे बच्चे जो स्वप्न देखा है, बच्चे ने जो स्वप्न देखा है, आपने जो स्वप्न देखा है, वो स्वप्न कैसे पूरा, और स्वप्न जो देखा है ठीक देखा भी है कि नहीं, इन सारी चीजों के लिए जरूरी है कि आपको एक सबल गुरु चाहिए। गुरु का ये मतलब नहीं कपड़ा, गुरु का मतलब जो अंधकार से प्रकाश की तरफ ले जाए, जो कमजोरी से ताकत की तरफ ले जाए, जो उन जो चीजें नहीं दिखती उनको भी अप्रोच करे, इसको हम लोग गुरु कहते हैं, और गुरु के बिना जीवन अधूरा है। तो मैं इसीलिए गुरुओं को हमेशा प्रणाम करता हूँ, आगे भी जो मंच पे बैठे हैं इनके, इन भी गुरुओं को प्रणाम करता हूँ। गुरु ब्रह्मा, गुरु विष्णु, गुरु देवो महेश्वराय, गुरु साक्षात परब्रह्म, तस्मै श्री गुरुवे नमः। आप सभी गुरुओं के लिए है, आगे के भी गुरु हैं, पीछे जितने महागुरु हैं उनके लिए भी है, सारे महागुरुओं के लिए तो जोरदार ताली हो जाए। ये ताली भी एक एक्यूप्रेशर है। मैंने हर तरह की किताबें पढ़ी है, साइंस का स्टूडेंट हूँ मैं, 5G IoT और साइबर सिक्योरिटी का, एशिया पैसिफिक का हेड हूँ, लेकिन मेरे पिताजी चूंकि सेंट थे तो उनके साथ बहुत सारी और भी चीज़ें सीखी, इनर इंजीनियरिंग, एक तो आउटर इंजीनियरिंग हो गई, वो तो मेरा प्रोफेशन है,
इनर इंजीनियरिंग मेरे पिताजी ने और उनके गुरुओं ने सिखाया। ये दोनों का मिश्रण करने के बाद पता लगा जीवन में सबसे ज्यादा मेरे बच्चे के लिए क्या जरूरी है, कोई बताएगा? मेरे बच्चे के लिए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? आपके बच्चे मेरे ही बच्चे हैं, आप भी मेरे बच्चे हैं, क्योंकि मैं यहां खड़ा हूं तो आप सभी मेरे बच्चे हैं। तो बताइए सबसे ज्यादा जरूरी क्या है? दुनिया में आप कुछ भी पाएंगे वो चीज तो चाहिए ही चाहिए। आप बहुत बड़ा, बड़ी गाड़ी, बड़ा बंगला, बड़ी पोस्ट, जो भी ABCD जो कह दीजिए, CEO, CTO, प्रेसिडेंट, प्राइम मिनिस्टर, बिकॉज यू आर डिराइविंग हैप्पीनेस फ्रॉम देयर। अल्टीमेट थिंग इज हैप्पीनेस, अल्टीमेट थिंग इज हैप्पीनेस। और एक चीज और बता दें, तभी हम लोग पहले तो जितने भी इंटरनेशनल ट्रेनीज आते हैं, हम लोग पहले उन्हें हंसना सिखाते हैं, उनको हंसना, क्योंकि अगर हंसना ठीक से आ गया तो एनर्जी आ जाएगी। आज जितने लोग यहां बैठे हैं, मेरी इच्छा है एक चीज जरूर लेके जाए यहां से, ब्रीदिंग। अगर आपने ढंग से ब्रीदिंग सीख ली, आपने अपने बच्चे को सिखा दी, मैजिक होने वाला है। एक महीने के अंदर डबल एनर्जी हो जाएगी। आप अपनी हीमोग्लोबिन चेक कर लीजिए, आप अपने बच्चे की हीमोग्लोबिन चेक कर लीजिए, उसका कंसंट्रेशन चेक कर लीजिए। मेरे पिताजी ने मुझे 150 तरीके का मेडिटेशन, मेडिटेशन का आप ये मतलब मत समझिए कि बस सो रहे हैं, मेडिटेशन का बहुत ध्यान से काम करें, ध्यान से खाएं, ध्यान से नहाएं, ध्यान से पढ़ें, ध्यान से चलें, ध्यान से खेलें, ध्यान, इस ध्यान को बोलते हैं। लेकिन इस ध्यान के लिए कुछ प्रोसेस है, उस प्रोसेस को सीखना है। हमारे यहाँ जो अध्यात्म है कोई सिर्फ पढ़ाई लिखाई नहीं है, वो आपको प्रैक्टिकल करके दिखाता है कि आपके जीवन में कैसा चेंज आएगा। तो आज यहाँ जितने लोग हैं, एक छोटी सी चीज सीखें। सुबह जो मैंने बोला मैं उसके अलग ही बोलूंगा, क्योंकि वो आपको ऑडियो मिल जाएगा, कोई चिंता की बात नहीं। और वैसे भी मैं बता दूं, मेरा कम से कम नहीं तो 5000 घंटे का ऑडियो और वीडियो आपको जगह जगह मिल जाएगा, उसकी चिंता छोड़ें। लेकिन कुछ सीख के जाएं। अभी जब आप ब्रीथ करेंगे, आप ब्रीथ करेंगे, आपका पेट फूलना चाहिए। बच्चे जितने पैदा होते हैं, माँ बाप जानते हैं कि बच्चे पेट से सांस लेते हैं, इसीलिए बच्चे बहुत खूबसूरत हैं, बच्चों की एनर्जी बहुत ज़्यादा है, इसीलिए बच्चे बहुत ज़्यादा सीखते हैं बेली ब्रीदिंग। अगर ये बेली ब्रीदिंग आपने सीख ली, और इस बेली ब्रीदिंग में और भी चीज़ें हम ऐड करेंगे, अगर ये चीज़ आप सीख लिए, अपने बच्चों को कराने लगे, और एक और चीज़ है, रात में सोएं कैसे, सुबह उठें कैसे, दो प्रोसेस अगर आपने कर लिया, इसको कहते हैं अल्फा स्टेट ऑफ माइंड। जिसने जिसने भी, जो बड़े बड़े साइंटिस्ट बने, जो बड़े महात्मा बने, जिन्होंने बड़ी बड़ी किताबें लिखी, जिनके नाम आप टीवी में, रेडियो में इधर उधर देखते हैं, कहीं ना कहीं उन्होंने इस अल्फा स्टेट ऑफ माइंड को टैप किया। दो प्रोसेस है, ये दो प्रोसेस अपने बच्चे पे करें। बाकी चीज़ें तो ये जग समय समय पे ऑर्गेनाइज करते रहेंगे, हम लोग बात करते रहेंगे, आप लोगों को ऑडियो वीडियो भेजते रहेंगे, आप देखिएगा। अभी सभी लोग बैठे हैं यहाँ पर, और जब शाम को यहाँ से निकल के जाएंगे, उस समय आप अपनी एनर्जी चेक करिए, अभी एनर्जी चेक करिए। बैठे बैठे एक काम तो कर ही सकते हैं, आप बोर भी नहीं होंगे, मजबूरी है भैया बैठना, जब मेरे बच्चे की बारी आएगी तब तक तो देखना है। आप, पेट आपका फूलना चाहिए, लेकिन शर्त एक है, पहले पेट भरना है, फिर लंग्स भरना है, फिर कंधा ऊंचा होना है। भगवान कहते हैं ना, हनुमान जी बड़े हो रहे हैं, ये बेसिकली बेली ब्रीदिंग थी और कुछ नहीं था। आप सांस लेंगे, और सांस कम से कम 10 गिनती तक आप सांस करेंगे, पेट फुलाएंगे, फुलाते जाएं, पेट फूलता रहे। बहुत सारे लोग सोच रहे हैं प्रवचन नहीं है, ये प्रैक्टिस है, आप लोग प्रैक्टिस करें, और शाम को जब निकलेंगे तो देखिएगा आपकी ऊर्जा बढ़ी हुई मिलेगी, आपको हर चीज में मजा आएगा। और उसके बाद 20 गिनती तक रोक के रखेंगे, क्योंकि आपके नेवल पॉइंट के जस्ट नीचे ही एनर्जी सेंटर है, वो एनर्जी सेंटर में आप जितना ज़्यादा आप इसको रोक के रखेंगे, ऑक्सीजन एब्जॉर्प्शन ब्लड में बढ़ेगा, आपकी हीमोग्लोबिन चेंज होगी, आपको डॉक्टर के पास जाना नहीं पड़ेगा। कितनी मैजिक चीज़ है, सिर्फ ब्रीदिंग 20 गिनती तक रोक के रखें, और बहुत धीरे धीरे 10 गिनती तक छोड़ेंगे, जल्दी नहीं छोड़ेंगे, 10 गिनती तक छोड़ेंगे, और बहुत धीमे धीमे 10 गिनती तक बाहर। इसको कहते हैं इंटरनल कुंभक और एक्सटर्नल कुंभक, इसमें कई चीज़ों का मिक्सचर है, इसी में और भी चीज़ ऐड कर सकते हैं। यू जस्ट इमेजिन एज इफ यू आर इनहेलिंग एनर्जी, लॉर्ड अल्लाह ईश्वर, आप इनहेल कर रहे हैं, ऊर्जा जा रही है, इसमें फीलिंग भी ऐड करेंगे और 10 गुना आपकी एनर्जी बढ़ेगी। और जब ये सब करेंगे, कोई टेंशन तो हो नहीं सकता, सबसे बड़ा टेंशन तो यही है, आप सांस रोक करके देखिए, सांस आप रोक करके देखिए, आपके जो विचार इधर उधर भटक रहे हैं वो सारे विचार रुक जाएंगे। और आपके अंदर अगर बच्चे कोई सिखा दिया, उसके मार्क्स आपके, उसकी एक्टिविटी, उसके सब काम, सब कुछ चेंज होने वाला। कितना छोटा सा काम है, मैंने अपने बच्चों के साथ किया, इसीलिए
उन्होंने भी जैसे मैंने किताबें पता नहीं कितनी किताबें पढ़ी है और हमेशा कुछ ना कुछ नया सीखते हैं। तो एक तो ये हो गया, दूसरा रात में सोने के जस्ट पहले जब औंघाते हैं, जिसको हम कहते हैं ना ऊंघ रहे हैं, यू आर इन द अल्फा स्टेट ऑफ माइंड। अल्फा स्टेट मीन्स यू आर हैविंग फ्रीक्वेंसी फ्रॉम 7.5 हर्ट्ज़ टू 12 हर्ट्ज़ साइंटिफिक लैंग्वेज में। इन दिस टाइम आपके अंदर ऐसे हार्मोन सेक्रेट होते हैं, वॉट एवर यू थिंक, वॉट एवर यू रिपीट, वॉट एवर यू रीड, वॉट एवर यू लिसन, ये डायरेक्टली आपके सबकॉन्शियस माइंड में जाएगा। और आपके सबकॉन्शियस माइंड की मेमोरी कितनी है? 50 लाख टेराबाइट, नॉट के बी, नॉट एम बी, नॉट जी बी, 50 लाख टेराबाइट डायरेक्ट एक्सेस, ये कॉन्शियस ब्रेन में जाएगा ही नहीं, सीधे एक्सेस। और आप जो भी करते हैं, आपका जो ब्लड सर्कुलेशन हो रहा है आपके अंदर, जो भी आपका मेटाबॉलिज्म हो रहा है, इट इज बिकॉज ऑफ योर सबकॉन्शियस माइंड। तो आप डायरेक्ट डेटा हार्ड डिस्क में डाल रहे हैं और हम जो कुछ भी करते हैं, जैसे मोबाइल आपने ऑन किया, जो भी उसके हार्ड डिस्क में डाला वो सामने रिफ्लेक्ट होता है, ऐसे ही आपके बच्चे का रिफ्लेक्ट होगा। तो जो आपके बच्चे को करना है, जो पाना है, जो स्वप्न आपने देखा, जो आप अपने बच्चे को दिखाना चाह रहे हैं, जो फॉर्मूला याद कराना चाह रहे हैं, या दिन भर जो बच्चे ने पढ़ा है उसको आपने रिपीट करके मोबाइल में डाल दिया, और अगर उसको बच्चे को सोते समय कुछ नहीं, सिर्फ आप लगा दीजिए, उसको सुनने दीजिए, सुनते सुनते सो जाएगा, फार्मूला सुनते सुनते सो जाएगा। ये एक्सपेरिमेंट मैंने बहुत किया कि बच्चा चैलेंज था, सुन नहीं पाता था, बोल नहीं पाता था, मैं किसी तरीके से वाइब्रेशन पहुंचाता था। मिरेकल ये हुआ कि जब बच्चा बोला, वो सारी चीज़ें जो हमने की थी वो बच्चा सारी चीज़ें बोला और उसके कई गुना ज़्यादा आगे कर पाया। कारण डायरेक्ट एक्सेस टू योर सबकॉन्शियस माइंड। और आपका सबकॉन्शियस माइंड हैज 90% आपके दिमाग का जितना भी काम है, 90% से ज्यादा काम आपका सबकॉन्शियस माइंड करता है। इतनी पावर है आपके सबकॉन्शियस माइंड में, नंबर एक। इसी तरीके से रात में जितने लोग आपके यहां बड़े बूढ़े हैं, सबको कहिएगा एक गिलास कोशिश करिएगा गर्म पानी पी के सोएं, जिंदगी में कभी हार्ट अटैक नहीं होगा। बच्चे की भी आदत डालें, क्यों? बच्चा 4 साल में 50% से ज्यादा चीजें सीखता है जो पूरी 100 साल में सीखता है, ये साइंटिस्ट बोलता है। मैंने जितनी भी बातें बताई है इसमें मेरा कुछ नहीं लेना देना है, मैंने जो किताबें पढ़ी है वहीं की बातें मैं बोल रहा हूँ। आप मेरे साथ बैठेंगे तो मैं आपको कोट्स भी करके दिखाऊंगा, इस किताब में ये लिखा है, इस किताब में लिखा है, आप बोर हो जाएंगे इसलिए हम उसको बाईपास करते हैं। और सुबह जैसे उठेंगे, जैसे सुबह उठेंगे, प्लीज डोंट गो टू योर वॉशरूम, जस्ट स्टे बैक ऑन योर बेड, हो सके तो वज्रासन में बैठ जाएं, बच्चे को भी बैठाएं। ये वो टाइम है, क्योंकि जैसे ही आप पूरी तरह जागृत हो जाते हैं उस समय ये अल्फा स्टेट आप क्रॉस कर चुके होते हैं। अल्फा स्टेट में डायरेक्ट एक्सेस उस समय, जो दिन भर करना, एक अच्छी बात, कम से कम भगवान ने आज भी मुझे जिंदा रखा, कहिए तो एक लाइन का मैं चुटकुला सुनाऊं, क्योंकि मैंने एक बार सुबह जब मैं उठा, सो करके उठा, तो मैं नाचने लगा, मेरी 1.5 घंटे नींद है, 1.5 घंटे उठा नाचने लगा, अचानक पत्नी मेरे कमरे में आ गई। जब पत्नी मेरे कमरे में आ गई, तुरंत उसने पागलों को डॉक्टर को रिंग किया जो मेरा फैमिली डॉक्टर था, क्योंकि पागलों का डॉक्टर तो पागलों के साथ ही रहेगा, तो तुरंत पागलों के डॉक्टर को रिंग कर दिया कि मेरा पति पागल हो गया है, 1:30 बजे उठ के कोई डांस करता है, वो भी इस उम्र में कोई डांस करता है। डॉक्टर साहब ने बोला, सेठ साहब क्या आप पागल हो गए हैं क्या? मैंने कहा हाँ डॉक्टर साहब मैं पागल हो गया हूँ, लेकिन बड़े दुख की बात है, बहुत साल शादी को हो गया, अभी क्यों पागल हुआ? पागलों को बड़ी फैसिलिटी है, पहले हुआ होता तो बड़ा मजा आया होता। मैं जो भी कहानी सुना रहा हूँ इसके पीछे बहुत सारी फिलॉसफी है, ये कहानी नहीं है, इसमें जीवन का निचोड़ है। अब अचानक फिर उसने बोला, नहीं सेठ साहब आपका तो बड़ा नाम है, बड़े ऑडियो वीडियो है। मैंने कहा हर पागलों का वीडियो बहुत होता है, हर पागलों का ऑडियो बहुत होता है। बोला नहीं बात कुछ और है। मैंने कहा मैंने सुना था, मैंने रात में पढ़ा कि रोज 15 लाख लोग मर जाते हैं, रोज 15 लाख लोग मर जाते हैं। मैं जब उठा मुझे पता लगा कहीं मैं भूत तो नहीं बन गया, जमीन छुआ, पता लगा क्या पता भूत भी जमीन छू पाता हो, चुटकी काटी, क्या पता भूत को भी दर्द होता हो। बच्चे के कमरे में गया, बच्चा भी जिंदा है, और पत्नी के कमरे में गया, बॉस भी जिंदा है। हमने कहा गुरु कल हो न हो, मजा आज ही ले लेते हैं, अभी ले लेते हैं, यही मजा ले लेते हैं। आपका बच्चा हंस पा रहा है, बोल पा रहा है, स्टेज पे आ पा रहा है, पढ़ पा रहा है, ये छोटी बात नहीं है। मेरा बच्चा चैलेंज बॉय था, हमने महसूस किया है कितने भगवान, कितने देवी देवता, कितने डॉक्टर के चक्कर लगाने पड़ते हैं।
और याद रखें, बच्चे की जरूरत अगर आपको याद रहे तो बच्चे की प्रोग्रेस कई गुना ज्यादा है। बच्चे को जो सबसे ज्यादा जरूरी है आपका कॉन्फिडेंस, अगर आप ही कॉन्फिडेंट नहीं है आप उसे क्या देंगे, आपका प्रेम। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू शुड लव योरसेल्फ, ओनली देन यू कैन गिव समथिंग टू देम। नेक्स्ट एनवायरमेंट, अगर आप चाहते हैं बच्चे को पढ़ाना, बच्चे को महान बनाना, तो कम से कम ऐसा एनवायरमेंट बनाएं, आप भी पढ़ें, आप भी खेलें, आप प्रोएक्टिव टाइम पास करें। मैं अगर 15 मिनट भी घर में पहुंचता हूं तो लोग समझ जाते हैं तूफान आया, और मेरी हर दिन ऊर्जा बढ़ती है। घर वाले पहले टिफिन बांध देते हैं, आतंकवादी आ गया भाई तुम बाहर ही रहना, जाओ आज संडे भी है तो चले जाना राठौर साहब के पास, घर में रहेगा तो घर में नचाएगा गवाएगा। रिमेंबर इट, जब मैंने डांस किया सुबह तो व्हाट आई हैव गिवन टू द कॉस्मोस, हमने क्या दिया, एनर्जी दी, एनर्जी ही वापस आएगी, जो लगाएंगे वही वापस आएगा। बच्चे को प्रेम करेंगे प्रेम वापस आएगा, हौसला देंगे हौसला वापस आएगा, ऊर्जा देंगे ऊर्जा वापस आएगा। और जितना आप पढ़ेंगे या पढ़ाएंगे या इजी करके बताएंगे उतना ही वापस आने वाला है, कोई मैजिक नहीं है, जो लगाएंगे वही कई गुना वापस आएगा। उल्टा करते हैं, जो चाहिए वही लगा देते हैं। बहुत आसान है जीवन, जीवन मुश्किल बिल्कुल भी नहीं है। अगर कोई मुश्किल कहता है तो कहीं ना कहीं कुछ गड़बड़ है। जीवन बहुत आसान है अगर नहीं। एक दिन मैं सुबह उठा, जब बाहर निकला तो देखा कि चिड़ियां चहचहा रही, बड़े गुस्सा आया, नौकरी मेरी पक्की, मजा ये ले रहे हैं, एड सेंटर में बहुत सारी चिड़ियां हैं तो ना, पेड़ झूम रहे हैं, मोर नाच रहा है। मुझे लगा पढ़ा लिखा मैं ज्यादा हूं, नाच ये रहे हैं, ये बच्चे नाच रहे हैं और बड़े लोग ऐसे ठूंठ की तरह बैठे हुए हैं। आपको भी नाचना चाहिए था, अगर आप नहीं नाचेंगे आप आनंद नहीं उठाएंगे तो बच्चा कैसे आनंद उठाएगा। रिमेंबर इट, जो आप करेंगे बच्चा उसी को कॉपी करेगा, बच्चे तो कॉपी करेंगे, जो आप कहेंगे कोई करने वाला नहीं। आप इसलिए घर में एक अच्छा माहौल बनाएं, जिस घर में अच्छा माहौल होता है, हंसी खुशी का माहौल होता है, प्रेम का माहौल होता है, बच्चे बहुत महान होते हैं। और हमारा आपका एक ही ड्यूटी है, बच्चों को महान बनाना। बच्चे आपके नेक्स्ट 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 वर्जन है। आप अंडरएस्टिमेट ना करिए, मोबाइल दे के देख लीजिए, आप तो 15 मिनट लगाते हो, 2 मिनट में जो बच्चा 2 साल का बच्चा क्या कर देगा। क्यों? जहां से आपने छोड़ा है वहां के बाद उसने स्टार्ट किया है। और किसी भी बच्चे के लिए जरूरी है, मैंने बताया था कि 4 साल में 50% से ज्यादा बच्चा सीखता है। मेरा दुर्भाग्य है कि जब मेरे बच्चे थे उस समय हमारा ये स्कूल नहीं था, राठौर साहब नहीं मिले थे, वरना मुझे इतनी मेहनत नहीं करनी पड़ती। फाउंडेशन बहुत जरूरी है, इस फाउंडेशन के लिए आपको गुरुकुल बहुत जरूरी है। एक आपका घर का गुरुकुल, एक राठौर साहब का गुरुकुल, ये दोनों ही गुरुकुल बहुत जरूरी है। क्योंकि बच्चों को आप, मैं कहता हूं, देवता या देवी मानेंगे तभी चलेगा। आप इनको छोटा मत समझें। बच्चे की फाउंडेशन 9 से लेकर 11 साल के अंदर पूरी की पूरी बिल्डिंग की फाउंडेशन तैयार हो जाएगी। रिमेंबर इट, नहीं हो तो आप मेरे पास आइए, मैं आपको ऐसी ऐसी किताबों का नाम, जब उसको पढ़ेंगे तो आप अपना सिर ठोक लेंगे कि मुझे पता होता तो हम तो पता नहीं कहां होते। 4 ईयर्स में तो 50% और 11 ईयर्स के अंदर 90% से ज्यादा, जितना 100 साल में सीखता है 90 उसके बाद, तो हम तो अपनी लगाते हैं क्योंकि हमें अपनी आइडेंटिटी बनानी होती है। हम सीखते कम है सुनते कम है, बच्चा 9 से 11 साल के बाद कम सुनने लगता है। उसके लिए भी अलग टेक्नोलॉजी है, उसके लिए भी, क्योंकि बच्चे के हार्मोन्स चेंज होते हैं, हर 7 साल में हार्मोन्स चेंज होते हैं। हार्मोन्स चेंज होने के साथ साथ आपको आपका बिहेवियर बदलना चाहिए बच्चे के साथ। आप नहीं बदलते, बच्चा तो बदल रहा है, तो इस तरीके से आप उससे डील कर सकते हैं। फिर मैं बता दूं, इसलिए गुरुओं का सम्मान मेरे लिए बहुत है, परमात्मा से भी ज्यादा श्रेष्ठ गुरु है, क्योंकि गुरु प्रैक्टिकल है, वो जानता है कि क्या करना है। तो थोड़ा जोरदार तालियां जरा राठौर, हमारे राठौर ग्रुप के लिए, टीम राठौर के लिए, जरा सैनफोर्ड, टीम सैनफोर्ड के लिए जरा इतनी धीमे ताली बजाएंगे तो हम समझ गए इसका मतलब क्या है। और अगर आपको अच्छा नहीं लगा तो ताली मत बजाइए, क्योंकि भारतवर्ष में नहीं बजाने का मतलब है जोर से बजाना है। बहुत आसान है, और आप इस तरीके से जो आप लोग आए, आपने अपने बच्चों का उत्साहवर्धन किया, ये छोटी बात नहीं है। सारे बच्चे अपने ही हैं, क्योंकि दूसरे बच्चे को देख के मेरा बच्चा सीखेगा। आप ये मत सोचिए कि मेरा बच्चा नहीं नाच रहा है तो इसका कोई मतलब नहीं। आपका बच्चा बैठ के दूर से देख रहा है, उधर से देख रहा है। बच्चे बच्चों को देख के भी बहुत जल्दी सीखते हैं, इसलिए सारे बच्चे अपने हैं। जब माहौल अच्छा होगा, वातावरण अच्छा होगा, विचार अच्छे होंगे। एक चीज और है, गलती से भी घर में कोई भी निगेटिव बात ना हो। बच्चा तो एक ऐसा सुपर कंप्यूटर है, आपको पता हो या ना पता हो, बच्चा सो भी रहा हो, ओंग भी रहा हो, उसको सब पता रहता है, क्योंकि उसके सारे रिसीवर्स ऑन हैं।
हम लोग मोबाइल टेक्नोलॉजी में सिखाते हैं, सारे रिसीवर्स ऑन हैं, जो आप बोलेंगे आप सोचेंगे बच्चे के दिमाग में चला जाएगा। तो कृपया करके 11 साल तक बिल्कुल आप भी साधु महात्मा की तरह रहें, आप बच्चे को प्रोग्रेस में लगाएं, उसके बाद जिंदगी में आपको कुछ नहीं करना पड़ेगा, ये मेरी गारंटी है। आपको जिंदगी में कुछ करना नहीं पड़ेगा, फाउंडेशन तैयार है, बच्चा तो अपने आप जाएगा और बच्चा अपने आप आगे जाएगा। सिर्फ आपको मोटिवेट करने की जरूरत है, प्रेम करने की जरूरत है, हौसला बढ़ाने की जरूरत है, कॉन्फिडेंस देने की जरूरत है और बच्चे पे बिलीव करना भी बहुत जरूरी है। कई बार हम सोचते हैं मार्क्स ज्यादा आ जाए, लेकिन मार्क्स जिंदगी नहीं बनाता, उसकी क्वालिटी ये हो सकता है कोई बच्चा बहुत बड़ा सिंगर हो। तो मेरा एक बच्चा जो है साइंटिस्ट है, दूसरे को मैंने म्यूजिक दिया, क्यों मुझे ये डर लगा कि बड़े के लिए तो अमेरिका से आता था आदमी इंटरव्यू लेने, तो मैं सोचा छोटा कहीं इन्फीरियोरिटी कॉम्प्लेक्स ना, उसका गुण देख करके मैंने म्यूजिक में लगाया, क्योंकि मैंने एक डॉटर अडॉप्ट की थी, डॉटर छोड़ दी, बड़ा लड़का छोड़ दिया, छोटा कंटिन्यू कर गया। तो 4 साल के अंदर डायग्नोस करना होता है कि बच्चे की क्वालिटी क्या है, और सैनफोर्ड की एक खूबी है कि बच्चों की क्वालिटी देख करके उसको नरिश करना, ये खूबी है। और दूसरी चीज, ये ट्रेन द ट्रेनर प्रोग्राम चलाते हैं, टीचर्स को बहुत मोटिवेट करते हैं, ये बहुत ज़रूरी है। याद रखिए, टीचर्स पे विश्वास करें, जब विश्वास करेंगे तो विश्वास का रिजल्ट भी वो विश्वास के रूप में देंगे। आप कभी कभी मिलने जरूर जाएं गुरुओं से, उनका भी हौसला बढ़ता है। हो सकता है कि देखिए घर में हम एक दो बच्चे नहीं हैंडल कर पाते, ये कैसे ये प्रिंसिपल लोग 400-500 बच्चों को हैंडल करते हैं, मुझे नहीं समझ में आता, घर में दो बच्चे हैंडल नहीं होते। 4,000-5,000 एक स्कूल में होते हैं, 4,000-5,000 कैसे हैंडल करते हैं, जोरदार ताली इन लोगों के लिए हो जाए। आपकी क्षमताएं अनंत है, आपकी बच्चों की क्षमताएं अनंत है, जितना आप एक्सप्लोर करेंगे उससे कई गुना पाएंगे। मैं आपको बता दूं, आज भी मैं इसलिए पढ़ता हूं कि मैं जानता हूं कि मुझसे ज्यादा बेवकूफ दुनिया में कोई नहीं है, क्योंकि जब मैं जिसकी किताब पढ़ता हूँ ये तो मुझसे ज्यादा जानता है। बच्चे के साथ बैठता हूँ, जो बच्चे डांस कर रहे थे, मुझे अगर कोई डांस करने को कहे तो मैं इतना बढ़िया डांस नहीं कर सकता जितना आपके बच्चे डांस कर रहे थे। आप देखा नहीं ऐसे ऐसे कर रहे थे, जरा सा देखा नहीं कि उन्होंने क्या क्या कलाकारी दिखाई। हैट्स अप टू ऑल द पेरेंट्स, ऑल दी माई यंग गॉड्स एंड द देवीज, आप सभी को नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद। सारे गुरुओं को भी नमस्कार, और खासतौर से राठौर साहब को जिन्होंने ये अपॉर्चुनिटी दी। और इससे बड़ा कोई धर्म नहीं है, एक नए युग की संरचना हो रही है, एक नया युग, एक भारत फिर से विश्व गुरु बने, उस युग की संरचना जो हमारे टीम सैनफोर्ड कर रही है, मैडम और मिस्टर और अभी तो यंग एंटरप्रेन्योर्स भी आ गए हैं, इन लोगों ने काफ़ी कोशिश की है। हम लोग समय समय पर मिलते रहेंगे, इसके लिए अलग अलग तरीके हैं, प्रैक्टिकल मेथड्स हैं, आप कैसे मेमोरी बढ़ाएं। एक समय था मैं सुपर पावर मेमोरी मेथड जगह जगह जाता था पढ़ाने, फास्ट रीडिंग मेथड्स, कैसे आप फोटोजेनिक मेमोरी रख सकते हैं, कैसे आई बॉल मूवमेंट कर सकते हैं, हर चीज़ के लिए टेक्निक है, रादर देन सेइंग टेक्निक है। उस टेक्निक को हम लोग समय समय पर आप लोगों से मिलते रहेंगे, राठौर साहब बुलाते रहेंगे, हम लोग मिलते रहेंगे। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच सर, थैंक यू सो मच। Thank you so very much, sir, for your kind words. So, ma'am, kids, आप कौन से स्टेट में जा रहे हैं जहाँ सैनफोर्ड प्रेजेंट है, या वहाँ की कोई और पोयम, राइम, फेमस लाइन्स एटसेट्रा जो आपको बोलनी है? Oh God, ma'am, आपने तो मुझे चलती फिरती encyclopedia ही बना दिया। But इस स्टेट के लिए आई डोंट हैव एनी लाइन्स, इन फैक्ट लेट आर पेरेंट्स गेस, बिकॉज दिस स्टेट हैज बिकम द प्राइड ऑफ आर नेशन वर्ल्ड वाइड। वाओ, वो कैसे? वो ऐसे बिकॉज दिस स्टेट इज नॉट जस्ट नोन फॉर साबरमती आश्रम, इट्स नॉट जस्ट नोन एज द स्टेट विच इज द लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ मिल्क इन इंडिया, इन फैक्ट It is now that state which stores in itself the world's largest statue called world's largest statue in India now, Statue of Unity. केम छो शब्द सुनते ही याद आती है कौन से स्टेट के पेरेंट्स? गुजरात। Yes, it's Gujarat we are talking about. गुजरात एक ऐसा राज्य
जिसका नाम सुनते ही देश के राष्ट्रपिता मोहनदास करमचंद गांधी जी की स्मृतियां ताज़ा हो जाती हैं। एक ऐसा राज्य जिसमें हम सब के आराध्य श्री कृष्णा की राजधानी द्वारका है, और इसी के साथ याद आता है सुंदर सुंदर छैल छबीले कपड़ों में सजे लोगों का डांडिया या गरबा डांस। एक ऐसा डांस जो आज बस गुजरात तक ही सीमित नहीं रह गया है, बल्कि नवरात्रों में ये डांस एक नेशनल फीवर बन जाता है, राइट? कौन कौन जाता है गरबा रास और डांडिया रास? कोई नहीं? मैं, आई हैड अ चाइल्ड फ्रॉम देयर, मैं, ओके देयर। एंड who does love the dramatic and thrilling dandiya beats? So keeping in the tune with the state, we now have our little Sanford wonders bringing the amazing dandiya ras directly from Gujarat. So guys, make some noise and make way for Chogada kids from Sanford Crossing Republic branch. And the participants are Anshika, Arjun Singh, Tanush Jewel, तनीषा बंसल, गौरव प्रजापति, अग्रिमा सिंह, अनुश्री चौहान, नवनीता सिंह, दिविजा चौधरी, तनुज जोशी, अवनी डागर, सान्विक सेजवार, आर्या अपराजिता। तो पेरेंट्स, एक बार जोरदार तालियां। Thank you.
Superb, my little one. Shu vache. Shu sundar pradarshan che. You liked it? क्या धमाल मचाया आप सबने अपने नन्हे नन्हे हाथों से इन प्यारे प्यारे डांडिया के साथ. Truly, truly awesome. This is just a small reminder, dear parents, that doing our best is more important than being the best. So please do not expect perfection from these little ones. We should just applaud and motivate them, क्योंकि इन नन्हे नन्हे बच्चों का इस स्टेज पर सिर्फ आना ही अपने आप में एक बहुत बड़ी बात है. So expecting perfection from them would be an injustice, right? Right? ये right तो चलेगा ही नहीं, right? In fact, हमें इनके जज्बे को encourage करना चाहिए, क्योंकि कोई रोता है, कोई डरता है, कोई मम्मी पापा को नहीं छोड़ना चाहता है, किसी को मेकअप नहीं लगवाना है, किसी को घर जाना है, और कोई कैसे तो कोई कैसे. पर इन सब चीजों को एक तरफ कर ये बच्चे स्टेज पर आते हैं और परफॉर्म करते हैं. थिंक इनके इसी बहादुरी के लिए एक बार जोरदार तालियां हो जाएं. सो कमिंग अप नेक्स्ट एज यू कैन सी इज अनदर स्टेट फॉर विच I would say some lyrical lines, so please bear with me. Dogi tor dakune shiuna she tobe ekla chalore. Dogi tor dakshune kiuna she tobe ekla chalore. Can you guess the name? Right. Ami eta jani, eti hala oe sata bangla, apne yara katha bol china. देखा अब आप भी कैरिड अवे हो गए ना. यस. वेस्ट बंगाल हैज द नाइन्थ लार्जेस्ट रिवर इन द वर्ल्ड विच इज रिवर ब्रह्मपुत्र वेयर द एंटायर प्लेस एकोज विद द साउंड ऑफ दुग्गा दुग्गा ड्यूरिंग द नवरात्रीज विद वुमेन क्लैडेड इन रेड एंड व्हाइट साड़ी विद ब्रॉड रेड बिंदीज एंड बैंगल्स और ये सब स्पेशलिटी लेकर आ रहे हैं हमारे प्यारे से सुंदर क्यूट से सैन फोर्टीज फ्रॉम प्रताप विहार ब्रांच मूविंग टू द मेलोडियस एंड लिरिकल सॉन्ग ऑफ डोला डोला एंड द पार्टिसिपेंट्स आर अनन्या लावण्या आराध्या आद्यशा मानवी मिनी मित्तल परीजा प्रतिष्ठा राधिका शान्या शिविका वान्या वारुणी याश्वी एंड अनन्या सिंह. कैन वी हैव द म्यूजिक प्लीज.
I want to hear your claps along. Fantastic. Did you all like it? Yeah. And they're so excited. They're discussing. Meri to yahi jewelry khul gayi right here up on stage. Martha Graham once said, "No one cares if you can't dance well. Just get up and dance. Great dancers are great because of their passion and sheer courage of dancing without inhibition." And truly, truly, these kids are a perfect example for the same. Inke nidar aur bekhauf jazbe ko hum sabhi ko salam karna chahiye. Ye bachche hame sikhate hain ki chahe paristhiti saman ho ya vipreet, man ki indriyon ka rok ho ya na ho, but अगर कोई काम का जिम्मा उठाया है तो उसे अंजाम तक हर हाल में पहुंचाना ही है. एंड लाइक दे ऑलवेज से द शो मस्ट गो ऑन. सो गिव इट अप फॉर दीज लिटिल वंस वंस अगेन पेरेंट्स. इतनी ठंडी तालियां. ऑल टुगेदर. माझा माझा महाराष्ट्र माझा मनोमनी वसला शिवाजी राजा वंदितो या भगव्या ध्वजा गर्जतो गर्जतो महाराष्ट्र माझा गर्जा महाराष्ट्र माझा महाराष्ट्र यची यशो गाथा महाराष्ट्र यची यशो गाथा पवित्र मती लावो कपाली धरती मातेच चरणी माथा. अगदी बरोबर माम. शौर्य आणि मान महाराष्ट्राच्या शिरामध्य आहे. So, sorry folks, I think we have got a little carried away with our Maharashtrian accent. I'm sure aap sabko pata chal hi gaya hoga ki kaun si state hai? Maharashtra. Amchi Mumbai? Are are ma'am, Maharashtra ka matlab sirf Amchi Mumbai nahi hota hai. Most definitely, Maharashtra is not just about Mumbai or Bollywood. It is in fact the finance capital of the nation. Ma'am, I don't know if you are aware of not, and for you parents also, if any one of you is aware of not, that in Maharashtra there is a village where there is no door in anyone's house, because there is no fear of being stolen there. Can anyone name the name? Shani Singlapur, right? Yes. Say, कि वहाँ कभी भी किसी के भी घर में कोई चोरी नहीं हुई है. बिकॉज दे बिलीव कि अगर वहाँ पे कोई चोरी के लिए सोचता भी है तो भगवान शनि उन्हें पनिश करते हैं. और आपको पता है मैम,
मुझे महाराष्ट्र की एक चीज बहुत अच्छी लगती है, उनका डांस, द लवनी डांस. ओके, सो योर विश इज माय कमांड. वी ब्रिंग टू यू आवर लिटिल सैनफर्टीज डायरेक्टली फ्रॉम महाराष्ट्र, ब्रिंगिंग फॉर यू ऑल द लवनी डांस. एंड वी हैव आवर लिटिल सैनफर्टीज ऑफ क्रॉसिंग रिपब्लिक गिविंग द बेस्ट ऑफ देयर परफॉर्मेंस अप हियर ऑन स्टेज. एंड द पार्टिसिपेंट्स आर जीवा कुमारी, वेदांत, प्रिशा सिंह, ओजस सक्सेना, ऋषिका मंडल, उमर चौहान, आरोही चौहान, सौम्या राणा, विराट सिंघल, नाव्या, अबीर बग्गा, श्रेया सिंह, स्वर्णदीप मंडल, आश्वी त्रिवेदी. ओहो, दैट्स द आइकॉनिक महाराष्ट्रियन टोपी, ये तो भूल ही गए. वाओ, सो ब्यूटीफुल. फिर जोरदार तालियां. कैन वी हैव द म्यूजिक प्लीज. जीव झाला येडा पिसा त्याच नाही भर बस तोल राईना राखली ती मरची तुमच्या जोडीन मी आले पिरती छाया रंगी राया चिंबोली मी झाले राया सोडात तरी कळ येळ नाही बरी पुन्हा भेट कव तरी साजना मला जाऊ द्यान घरी आवाजले की बारा मला जाऊ द्यान I can't hear you clapping, parents. एक अतिशय अभिजात आणि सुंदर नृत्यकला होती.
Yes, truly, it was a very classic and a very beautiful dance act. Don't you all agree? Now, I would like to call up on stage our respectable guest of honor, Mrs. Jyoti Gupta ma'am, to share her beautiful thoughts with us. Can we have a round of applause for ma'am, please? A very good evening to one and all present here today. What a beautiful evening it is. The children are making it even more special for all of us. And my gratitude to Dr. Rathore and Kavita ji and Sneha ji for having me here for this beautiful evening. I think after we all have heard Seth Sahab speak, it is very difficult to speak after such an eloquent speaker. I would just like to share a few thoughts with you. I can see some grandparents here and young parents here. Functions like this always amaze us. Look at the energy of the children and look at the sync in which they are dancing. Each one of them is dancing in a group and they are making sure that they are following the steps. None of them is out of sync. So the life skill that they are getting in a program like this is something that they are going to carry on for their life. Education is not about academics alone. You can do the homeschooling with the children at home, giving them a table and a chair and a couple of books. Content is not important today. What the children are reading is not important today. What is important is what are the competencies and skills that they are getting through the content that they are reading or through programs like this. It's important to educate the children to give them all-round development. The children should get multiple skills. The children should get values, they should get skills, they should get the competencies along with the knowledge that they gain in the schools. And when Sanford organizes the annual function like this, I'm sure that the preparation for that begins many days or weeks in advance. And I'm sure the entire family together is practicing with the children at home as well. So there is a lot of learning that is happening behind the scenes also. Every space in the school is a learning space. So besides academics, sports is very important, values are very important, life skills are very important, social skills are very important, thinking skills are very important, the emotional skills are very, very important. Once a child gets all these skills in the school, only then it becomes a complete school, only then it becomes a complete growth of the child. Alphabets, they will learn. Numbers, they will learn. They will learn the science and the mathematics later on also. They may not remember when, which class they learned the first formula in, but they will always remember with whom they danced and when did they do what performance. So cherish these moments, parents. These are going to be very important milestones in the lives of the children. And I'm sure many a children have come up on the stage for the first time. It brings so much of smile on the faces of the parents and the grandparents when you see the children dressed up and perform like this. So cherish every moment, cherish every milestone, celebrate each day with your children, be positive, and make sure that you spend a lot of time with your children. As Itza was saying a little while back, the best time is when they are sleeping, they are going to sleep. Make sure you're reading some good stories with them
and you are spending some positive time with them during the day, stop by and ask your children what they have learned and what is the challenge that they are facing. You will become their confidants only when you share their problems and when you understand their challenges. Five fingers are not alike. All children are not alike. Each child has their own milestone. So please do not compare your children with the siblings that they have. Do not compare them with your neighbor's children. Also, do not compare them with the other children in the classroom. Maybe some children will learn faster. Maybe some children will learn a little later. They will learn nevertheless. So please celebrate with them each day. And thank you so much, sir, for calling me here and for making my evening so very special. All the best to you. You have brilliant kids. The future of the country is in their hands. Please keep them safe and love them. That is what they need from you. They will go to a school like Sanford. They will graduate from here. They will go to another primary school, another bigger school. The schools will do their work. You do your work at home. And I'm sure these children who are the future of our nation, some maybe who are going to replace Narendra Modi as a prime minister, somebody who's going to replace our president, somebody who's also going to replace the big names, they will be here, we will be gone, and I'm sure they are going to lead the country in a way no other person has led the country. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. We'll miss you at DPSG. And to keep the show going, we have our other state coming your way. Now this one is more like the fun capital of the nation. A state which is smallest in size but highest in per capita income. Its culture speaks volume about mixed Portuguese and Indian culture. Prayatn karun chukliar jata poon. Prayatn karpak. Chunchuk Jayana. A place synonym for beaches, churches, seafood and some exotic nightlife. Ek aisi state jo I'm sure hum sab ki bucket list mein top ranking par hai. And that is Goa. Goa. Yes. The Pearl of the Orient, tourists' paradise. Every February, Goa comes alive to celebrate the yearly carnival with people dressed in traditional and fancy dresses with good food and dance all around them. And to keep up this festive mood on, we have our little Sanfortis of Pratap Vihar branch bring the carnival celebration straight from Goa on this platform for you all. The participants for Goa celebrations are Avya, Amaira, Anishka, Ishika Pandey, Nitya Bansal, Nitya Bisht, Purvika, Samriddhi, Akshada, Arush, Aniket, Anirudh, Arnav, Athar, Ayansh, Ekansh, Gatik, Kushagra, Naksh, Ojas, Rishabh, Fian, Sati. We just called the name of Ojas and Ojas was like, huh, kya?
So guys, they won't start their performance until we hear a round of applause from all of you. Ye loud nahi tha. This definitely was not loud. Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. Barra da Tama, Meluzi, Estreti Compri, Barra da Tama, Meluzi, Estreti Compri, Alegna entrada miluzi triste na saída, alegna entrada miluzi triste na saída. Hey! Por amor da faixa miluzi eu fico soldado, por amor da faixa miluzi eu fico soldado. Fazer a sentinela miluzi levar chicotada, fazer a sentinela miluzi levar chicotada. Oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, oh Maria Pitache, hey, oh Maria Pitache. That was an exhilarating performance. Parents? That side, I can't hear your voices. They say dancing gives you nothing but that single fleeting movement when you feel alive. Aur bachcho ki is shandar performance ne sach mein hame jeevant kar diya. Okay, Monica, so time for you to guess one more state. Okay, shoot. So coming up next is the state which is, as per the national survey,
द क्लीनेस्ट स्टेट ऑफ इंडिया, अ स्टेट फेमस फॉर इट्स बैक वाटर्स एंड ब्यूटिफुली डेकोरेटेड एलिफेंट्स एट द टाइम ऑफ ओनम एंड अदर फेस्टिविटीज. इट इज अ पैराडाइज ऑफ आयुर्वेदा एंड हैज द हाइएस्ट लिटरेसी रेशियो इन इंडिया. A green planet with raining climate, birds, trees, backwaters and views of hills, beauty of nature and beauty of village, and it is called God's own country. Okay, I got it. Pehle batao, what am I winning? You are not winning anything. Bas jawab do. Okay, so it's Kerala, yes. God's own country, Kerala. It is Kerala. ये राज्य हिंदुस्तान का आईना है. यहाँ भिन्न भिन्न लोग, भिन्न भिन्न धर्म को मानने वाले एक साथ सौहार्द और सद्भावना से रहते दिखाई देते हैं. And that is why they also celebrate the maximum and variety of festivals throughout the year. So, keeping in mood with all the Moj Masti associated with any celebration, we now have with us our little smarty pants, our Nanne Sanfortis of Rajendra Nagar branch, bringing to you the famous Lungi dance straight from Kerala. And the participants are Rayansh Saraswat, Prabhav, Veg, अतीक्ष, कबीर, अरहान, रुद्र, देविक, अश्मित, अभिराम, प्रतीक, सिद्धार्थ, शान, विवान, दिव्यम, राजवीर एंड अभय. पेरेंट्स, पुट योर हैंड्स टुगेदर. मुझो को थोड़ा रंग घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के मुझो को थोड़ा रंग घुमा के अन्ना के जैसा चश्मा लगा के कोकोनट में लस्सी मिला के आ जाओ सारे मूड बना के सिखा दे फूका
मुस्तिका जमीन was one marvelous performance. I'm sure aap sabka bhi man kiya hoga lungi dance ke hook step karne ka. It's so infectious. Kisi ka kiya yahan pe? I saw one of the mom actually doing the lungi dance step along with the kids. You too. Now I would like to invite Mr. Santosh Rathor to please join us on the stage. He has surprise for us. ये बीच में जहां इन्हें बच्चों को तैयार करने के लिए समय चाहिए होता है मुझे बुला लेते हैं. लाइट जरा ऑन कर दीजिए हॉल की. आज ज्योति मैम खुद यहां पर हैं और गाजियाबाद के बहुत सारे लोगों को शिकायत रहती है ज्योति मैम से कि एडमिशन नहीं मिलता इनके स्कूल में. तो मैं मैडम से रिक्वेस्ट करूंगा अब जो नया वाला तो बच्चों को एडमिशन मिल जाना चाहिए. तो डीपीएस साहिबाबाद जो मैम का नया वेंचर है आई थिंक अभी तो वहाँ एडमिशन मिल जाएगा. पाँच साल बाद क्या होगा मुझे नहीं पता. इतना ओपनली नहीं बोल पाऊँगा मैं. तो आप लोग वहाँ जाके 12 एकड़ में मैम बनाया शायद आपने. इट्स अ ब्यूटीफुल कैंपस इन 12 एकर्स. यू कैन गो एंड सी एंड एक्सप्लोर द एडमिशन पॉसिबिलिटी देयर. अनदर थिंग इज हम लोग कुछ ना कुछ नए इनिशिएटिव लेते रहते हैं उसी सीरीज. ऐसा सेठ सर ने बताया, मैडम ने बताया, बच्चों का जो इन बॉर्न टैलेंट है वो हमें अगर इसी एज में पता लग जाए तो शायद हम उनकी ग्रूमिंग उसी तरह से. ये जानने के लिए हमने ब्रेन वंडर्स एक जो यूएस पेटेंटेड टेक्नोलॉजी है उससे और आज वंडर टीम यहाँ पर है. आप एक्सप्लोर करें बाहर जब जाएं तो. बच्चों के फिंगरप्रिंट, हम सभी के फिंगरप्रिंट कभी चेंज नहीं होते और फिंगरप्रिंट के स्कैन से हमारी पर्सनैलिटी पता लग जाती है कि हमारा इनबॉर्न टैलेंट क्या है, हम कहाँ वीक हैं, कहाँ स्ट्रांग हैं, कहाँ हमें किस तरह से आगे बढ़ने की आवश्यकता है. आप जाते टाइम एक बार एक्सप्लोर कीजिएगा. दूसरा एक और सुविधा हम लेकर आए हैं जो अभी तक यहाँ किसी के पास नहीं है. जब एडमिशन कराते हैं किसी भी अच्छे स्कूल में तो काफ़ी अच्छा हैंडसम अमाउंट आपको देना पड़ता है. एनीवेयर फ्रॉम 50,000 टू 1 लाख उससे भी ज़्यादा. और क्वार्टरली फीस भी अच्छी खासी होती है. फिर अगले साल फिर शुरू में एनुअल चार्जेस देने पड़ते हैं, फिर क्वार्टरली फीस अच्छी खासी हैंडसम देने पड़ती है. उसको आसान करने के लिए अगर आपको ये सारा अमाउंट मंथली इंस्टॉलमेंट्स विदाउट इंटरेस्ट देना के लिए कहा जाए तो कितना अच्छा रहेगा. अगर ये अमाउंट सपोज कीजिए आपने किसी भी स्कूल में एडमिशन कराया सैनफोर्ड के बाद में या सैनफोर्ड में भी बच्चा पढ़ रहा है तब भी, तो आपको जो क्वार्टरली फीस देनी है, एडमिशन फीस देनी है, एनुअल चार्ज देना है, सबको इक्वली डिवाइड करके इंटरेस्ट फ्री इंस्टॉलमेंट में देना की सुविधा मिल जाए तो नथिंग लाइक दैट. तो उसी इसके लिए आप सभी लोग विवेक ओबराय को जानते होंगे. विवेक ओबराय बॉलीवुड के अलावा बहुत सारा सोशल वर्क भी करते हैं. उन्होंने कंपनी की, आजकल एजुकेशन में बहुत काम कर रहे हैं वो, उन्होंने कंपनी फॉर्म की फाइनेंस पीयर्स के नाम. वो विदाउट इंटरेस्ट पेरेंट्स को ये फैसिलिटी देते हैं और हमें स्कूलों को हमारे जैसे सिस्टम है एडमिशन के टाइम पे एडमिशन फीस है,
क्वार्टरली फीस है वो उसी पैटर्न पे हम लोगों को वो डिसबर्स कर देते हैं और आप लोग मंथली इंस्टॉलमेंट में उन्हें पे करते हैं। तो यहाँ एक वीडियो है उनकी, मैं दिखाता हूँ आपको। This is Vivekanand Oberoi. A very warm welcome to you from the Financepeer family, to all the students, parents, teachers, and of course the staff. Through Financepeer supported mentorship, your child will secure the most holistic learning experience like no other. May it be scholarships, higher education, additional education, sports, entertainment facilities, or anything else in the curriculum within and even outside the country, Financepeer as a family secures education for your child. Financepeer schooling insurance will ensure complete schooling education for all years, no matter what happens in the case of some unfortunate or unseen incident to the bread earner. Financepeer will support you throughout your child's education journey. You can pay school fees in absolutely zero cost monthly installments. That's right, no interest is ever paid by students or their parents. No security charges, no hidden costs, nothing extra. Use your fee savings to provide additional education and skills to your child. Another feature is the complete use of experiential knowledge and technology. Financepeer family brings to your child mentorship and career guidance from top level executives, celebrities and sports personnel to give your child the edge in the real world. Get your child access to scholarships, academic and skill-based exams along with their coaching to ensure success. Be part of the Financepeer family and your child will get free access to top technology learning platforms and advanced learning courses like artificial intelligence, sports technologies, latest coding skills to boost your child's career growth and focus. All this is just the beginning when you are a part of the Financepeer family. More than 100,000 parents, yes, 1 lakh parents from 320 top schools in India are already a part of our Financepeer family to unleash the fullest potential of their children. Before you pay your next fees, please register, become a part of the Financepeer family. Avail free insurance for your child's education for all years and make a smart choice of zero cost EMI options for fee payment. That's right, zero cost. With no hidden charges, no hidden payments. To have a conversation with me or to become a Financepeer family member, register with Financepeer or contact the Financepeer team in the school. So this is the Financepeer family. And this video is little older. Now there are 1,000 people, 1,000 schools in the network after Sanford joined hand with Vivek Oberoi. Delhi mein, East Delhi, North East Delhi mein jo dange hue, aap jante hain, usme 43 log apni jaan gawa gaye. Unke bachcho ki education ka kya ho? He knows. Agar wo financial family ke अगर वो फाइनेंसपीयर फैमिली के पार्ट होते तो बाकी के जीवन की जितनी भी उनकी स्कूलिंग है वो फाइनेंसपीयर टेक केयर करता। यहाँ अनमोल है मेरे फ्रेंड जो फाइनेंसपीयर से हैं। अनमोल आप एक बार ऊपर आइए। ही इज जस्ट आउटसाइड एट द फाइनेंसपीयर स्टॉल। यू कैन मीट अनमोल एंड एक्सप्लोर एंड अंडरस्टैंड हाउ फाइनेंसपीयर एंड सैनफोर्ड हेल्प यू आउट इन द फाइनेंसिंग योर चाइल्ड्स एजुकेशन। थैंक यू अनमोल। And brain wonder, because this is a little technical thing, so I would like to invite on stage my friend Kapil to speak for 2 minutes about the brain wonder, how brain wonder help you to understand the potential of your child. Good evening, everyone. Good evening, everyone. All right, very nice to see all you lovely parents here. First and foremost thing, I would like to thank Rathore sir and his family for giving us such an opportunity. And before I start telling you about my company, let me ask you a quick and
simple question. How many of you find that your child is unique? You could raise your hands up. I see only 50%. Everybody should be raising their hands up, right? Because all children are unique. Am I right? All right, my next question. If your child is unique, is your parenting unique? No. No? No. Yes? What do you do to make your parenting unique? How do you stand apart from the others? Okay, it's very nice to hear about what ma'am says. Well, today's honorable judges, they had given such a beautiful speech about how to get to know your child's talents. You know, you should start working upon them right from the beginning so that they end up with a beautiful future. So that is where we step in. As Brain Wonders, we help you recognize your child's talents, your inborn, the child's inborn talents, strengths, area of improvements, potentials, and a whole lot more. All just on the basis of the child's fingerprints. So just on the basis of the child's fingerprints, you get to know a lot about your child. So you guys would be wondering, why should I take my child and get him tested for such a thing at that such a tender age? Right? Some people might think. But a fact check, guys. Within the age of 0 to 6, 80% of the brain has already been developed. And this age is such a crucial age that whatever you teach them, they end up retaining this for majority of their lives. So guys, isn't it better to start earlier? And our stalls are located outside. You guys could please feel free to walk outside near the entrance where we are located. And we have counselors with us. They can help you out. We have exclusive offers going on today, and we are also open for anybody who finds this product of ours interesting. They can always get to us if they want to get up our franchisees. Thank you. Thank you, sir. Thank you, Kapil. Thank you so much, sir, for that information. So guys, so far we have shown you various parts of the nation where Sanford has spread its glorious wings with full zeal, enthusiasm and success. But maybe many of you might not be aware that Sanford brand has its presence outside the nation as well. We are now not just pan-India brand, but an international brand too, as we also have our foot kept firmly and successfully in Nepal and Bangladesh as well. Ji haan, Sanford ab ek national hi nahi, balki ek international brand hai, kyunki ab hum Hindustan ke alag alag pradeshon ke saath saath Nepal and Bangladesh mein bhi maujood hain. And to showcase the beauty of this part of the world, we present to you our adorable Sanford Pratap Vihar branch students dancing to the music rhythm of Nepal and Bangladesh. And all these little ones are asking you to come and visit their country, and also they lay emphasis on education. They all together are welcoming us. So what are we waiting for? Should we have a beautiful performance up? Yes? I know many of the parents have left, but abhi aapka task hai ki wo shor aur wo enthusiasm high rahe. So are you ready? And the participants are Yashvi Garg, Vanya, Aradhya Saini, Shania, Nemika Singh, Akarsh Sahu, Ayushman Rathod, Ayushman Upadhyay, Abhinav Pratap Singh,
आदित्य यादव, अद्विक चौरसिया, अर्णव मीना, अथर भारद्वाज, हरमन चौधरी, हर्ष, मनन सैनी, नौमन, रणवीर, रुद्राक्ष, स्वास्तिक, वंश, वरदान, विहान वर्मा। Amazing kids, that was a very cute and beautiful performance by you all.
आई थिंक पेरेंट्स अपने अपने बच्चों को आवाज देने के बजाय एक बार सब बच्चों के लिए जोरदार तालियां. सैनफोर्ड के ये 10 साल यादगार रहे हैं और ये 10 साल बस सैनफोर्ड के ही नहीं बल्कि आप सबके भी हैं. जैसा कि हमने पहले भी कहा था कि हमारी सफलता बस हमारी ही नहीं है क्योंकि इसमें आप सबका सबसे बड़ा हाथ है. नो स्कूल कैन वर्क वेल फॉर चिल्ड्रेन इफ पेरेंट्स एंड टीचर्स डू नॉट एक्ट इन पार्टनरशिप ऑन बिहाफ ऑफ चिल्ड्रेंस बेस्ट इंटरेस्ट एंड वी एट सैनफोर्ड फॉर्मली बिलीव दैट. सो नाउ इट इज द टाइम टू फॉर अस व्हेन वी विल ऑनर द क्रिएटर्स ऑफ सैनफोर्ड जो अपने कदमों की काबिलियत पर विश्वास रखते हैं वो अक्सर मंजिल पर पहुंचते हैं. हियर वी वुड लाइक टू से अ बिग थैंक यू फॉर ऑल द इनिशिएटिव्स दैट सर एंड मैम हैव टेकन सो फार एंड दे कंटिन्यू टू टेक फॉर द बेटरमेंट एंड प्रॉस्पेरिटी ऑफ अस ऑफ यू एंड ऑफ आवर लिटिल वंस. आए हो निभाने को जब किरदार जमी पर कुछ ऐसा कर चलो कि जमाना मिसाल दे. इट्स टाइम टू थैंक यू सर एंड मैम. यादों का है विशाल आकार संजो रखा है एक परिवार एक माला के मोती हैं सब शिखा के मंदिर की ज्योति हैं सब. नहीं है ये केवल एक विद्यालय का प्रांगण यह तो है स्नेह भक्ति से सजा श्री हरि के घर का आंगन. सो लेट मी वेलकम आवर लिटिल सैनफोर्डीज ऑफ राजेंद्र नगर ब्रांच वंस अगेन टू शोकेस देयर लव एंड अफेक्शन टू शोकेस देयर अप्रिसिएशन फॉर सैनफोर्ड फॉर देयर टीचर्स एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंटली फॉर आवर वेरी डियर राठौर सर एंड मैम एंड वी कॉल दिस परफॉर्मेंस द सेलिब्रेशन सॉन्ग. The participants are Aksha, Salina, Isha, Shirvika, Avya Pavni, Anaya Kapil, Avishka, Vanya, Chavi, Sanvi, परिधि. पेरेंट्स जोरदार तालियां इन नन्हे मुन्ने बच्चों के लिए जो आपके एक सुंदर सी परफॉर्मेंस लेकर आए हैं. कैन वी हैव द म्यूजिक प्लीज. नहीं है तू देंगे वही सलाम
Now I would like to invite little Preksha. Good evening everyone. Today we are celebrating 10th years of excellence, Sanford. Myself, Preksha Karwal. I would like to invite Rathav sir and ma'am. Please come on stage. Thank you. Have a nice day. Thank you. Wow! Performance has left us all spellbound. I'm sure like we have, you too must have liked and loved our today's effort. So parents, did you all like today's show? Did you all like it? So one cheer for our Sanford family. Hip hip! Hip hip! Hip hip! I would like to extend my heartiest thanks all the business partners,
Head office team, teachers, support staff, media partners, choreographers, our dress designers, creatives, and lastly, our dear parents and grandparents for making this event a success. Thank you once again.